بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. صدق الله العلي العظيم. شروع الله کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. خدا اور اس کے فرشتے پیغمبر پر درود بھیجتے ہیں. مومنوں, تم بھی پیغمبر پر درود اور سلام بھیجا کرو. جو لوگ خدا اور اس کے پیغمبر کو رنج پہنچاتے ہیں ان پر خدا دنیا اور آخرت میں لعنت کرتا ہے, اور ان کے لیے اس نے ذلیل کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ایسے کام کی تہمت سے جو انہوں نے نہ کیا ہو ایزا دیں, تو انہوں نے بہتان اور صریح گناہ کا بوجھ اپنے سر پر رکھا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم جی. شہر رمضان میں ایک بار پھر آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے بہت بہت خوش آمدید کہتے ہیں. رمضان المبارک کا دوسرا جمعہ آپ کو بہت مبارک ہو. ماشاءاللہ خیر سے آج 11واں روزہ مغفرت کا عشرے کا آغاز ہو گیا. استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوب الیہ. میں اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں. اللہ پاک ہم سب کو معاف کر دے اور ہم سب کے دل صاف کر دے. قاری رفت عباس صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا کہ ہمیشہ کی طرح آج بھی اپنی خوبصورت آواز سے تلاوت کلام پاک سے شہر رمضان کا آغاز کیا. اور شکریہ مجھے ادا کرنا ہے اپنے اسپانسرس کا بھی. جناب سب سے پہلے یونیورتھ, آپ کا بہت بہت شکریہ. زبردست وارڈروب پرووائڈ کیا آپ نے شہر رمضان میں ہمیں اس بار, تو آپ کا بہت شکریہ. مرحبا گل بہار, پھلوں پھولوں اور جڑی بوٹیوں کے ارقیات سے تیار کردہ مرحبا گل بہار. جہاں پیار وہاں مرحبا گل بہار. مرحبا گل بہار کی موٹر بائکس بھی شہر رمضان کا حصہ ہیں, تو مرحبا گل بہار ہم آپ کو بہت بہت شکریہ کہتے ہیں. جناب وی ہیو ود اس کینن. کینن کے ایئر کولر, کوکنگ رینج, آئرنس بھی ہیں, تو کینن آپ کا بھی بہت بہت شکریہ شہر رمضان کا حصہ بننے کے لیے. دین وی ہیو ود اس ڈیکوڈ. ڈیکوڈ ایک پاکستانی اسمارٹ فون کمپنی ہے جن کو اپنی پاکستانی شناخت پر بے حد فخر ہے. ڈیکوڈ کا وعدہ ہے کہ وہ اپنے کسٹمرز کے بہترین کوالٹی کے پروڈکٹس افورڈیبل پرائس رینج میں ڈیلیور کرتے ہیں تاکہ کسٹمر کی ضرورتوں اور بہترین طریقے سے پورا کیا جا سکے. ڈیکوڈ پیشنیٹلی پاکستانی, ایمبیشیسلی
ग्लोबली। तो डिकोड, आपको भी हम शहर रमज़ान में खुश आमदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ होने का। गोल्डन पर्ल कॉस्मेटिक का भी बहुत बहुत शुक्रिया, और उसके बाद फिर असगर अली के परफ्यूम्स हैं जनाब, असगर अली का भी बहुत बहुत शुक्रिया। इनके परफ्यूम्स जो हैं वो इम्तियाज़ सुपर स्टोर और असगर अली के स्टोर्स में दस्तियाब हैं। असगर अली, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। करशी जामे शेरी हमारे साथ हैं, और टेस्ट लैंड भी हमारे साथ है जी, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बच्चों के लिए तिफल डायपर के भी गिफ्ट हैम्पर्स हैं। देन We have with us अलफते, अलफते यहाँ सब मिलता है। और जनाब आज हमारे जो मेहमान हैं, one of my most favorite personality, सिर्फ मेरी नहीं पूरे पाकिस्तान के हर दिल अजीज़ हैं। कितने बेसहारों का है ये सहारा, ये genuinely superstar हमारा। Ladies and gentlemen, proudly presenting you the one and only one, अब्रारुल हक। अस्सलाम वालेकुम। और जनाब अब्रार भाई के साथ हमारे बड़े भाई भी तशरीफ लाए हैं, क्योंकि अब्रार भाई आपको पता है थोड़े शरारती हैं, तो हमने कहा कि बड़े भाई भी साथ आने चाहिए। तो इसरार भाई, इसरार उल हक भी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे भाई? ठीक ठाक है। कितने प्यारे लग रहे हैं दोनों भाई आज साथ आए हैं। बल्कि ऐसे करें ना, तीनों भाई जरा ये फ्रेम तो बनाए ना, ये जरा बनाए ना। वाह जी वाह, चलें अब तराना पढ़े हम या लप्पे आती पढ़ लें, जो भी पढ़ लें, दोनों अच्छे पढ़ते हैं यार। कल 23 मार्च है, तराना पढ़ते हैं, आज पढ़ते हैं। ठीक है, अब्रार भाई आए, चलें जी सारे मिलके हमारे साथ पढ़ेंगे। ठीक है भाई, बहुत खूब बहुत खूब जनाब, शुरू किया प्रोग्राम आज जोश जुनून के साथ जनाब। पाकिस्तान की मोहब्बत में हमने आज आगाज किया, पाकिस्तान बना भी रमजान अल मुबारक में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जनाब हमारे सुपरस्टार अब्रारुल हक, इसरारुल हक हमारे साथ हैं। एक छोटी सी ब्रेक, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। देखते रहिए सिटी 42। इत्तेहाद टाउन फेज टू, आसान एक साथ मुहित पेमेंट प्लान के साथ 3 से 20 मरला के रिहायशी प्लॉट्स, बुकिंग सिर्फ 20% से। मजीद मालूमात के लिए राब्ता करें। गरीब और नादार मरीजों के लिए अपनी ज़कात व सदक़ात अल खिदमत मंसूरा अस्पताल को दें। Flash Fiber Power Play Offer से सिर्फ ₹39.99 में मिले 100 Mbps Lightning Fast Internet, क्योंकि Flash Fiber के पास स्पीड बहुत है। University of Management and Technology, where यहाँ तक के बूढ़ा होकर मर जाए। शहर रमज़ान में एक बार फिर दिल की गहराइयों से आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद कहते हैं। रमज़ान मुबारक का 11वां रोज़ा आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और जनाब आज शहर रमज़ान में पाकिस्तान की वन ऑफ द फाइनेस्ट, द बेस्ट एंड मोस्ट फेवरेट पर्सनैलिटी अब्रारुल हक साहब आए हैं, उनके बड़े भाई इसरारुल हक साहब आए हैं, हमारे बड़े प्यारे बड़े भाई हैं। और जनाब हमें ज्वाइन किया है तहसीन सकीना आपा ने भी। तहसीन आपा, वेलकम बैक, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं जी? जी बिल्कुल ठीक, खुश आमदीद कहते हैं आपको। तो जनाब अब्रार भाई के बारे में तो वैसे ही आते हैं तो छा जाते हैं, और जैसे आज तराने से आगाज़ हुआ और मैं और अब्रार भाई यही बात कर रहे थे अभी ब्रेक में कि जो स्पॉन्टेनियसली एक स्पिरिट के साथ, ये कुछ प्लान नहीं था, इट जस्ट हैपेंड सडनली। और एक सच्चा पाकिस्तानी, एक अच्छा पाकिस्तानी, उसका जो जज्बा है वो यकीनन ऑलवेज रेडी फॉर पाकिस्तान। तो जनाब, और हम सब पाकिस्तानीज ना, जब पाकिस्तान की बात आती है ना तो एक कुछ दिल में होता है। यस, जितने भी गुनाहगार हों, जैसे भी हों, दो नाम, एक तो नबी करीम सल्लम की रात का जब नाम आ जाता है तो हम सब जो है ना वो दिल से, और फिर मेरा ये मानना भी है कि हम एक दूसरे को बुरा भी कहते हैं, लेकिन जब इन द कोर ऑफ आवर हार्ट जब पाकिस्तान का नाम आता है ना, तो हम हमारा दिल जो है वो एक बार धड़कता ज़रूर है। और मुझे याद है बचपन से, चूँकि कौमी तराना मैं भी उस कॉयर में था जब स्कूल में जो बच्चे पढ़ते हैं कौमी तराना, तो इसलिए याद भी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो
जब भी अब भी मैं सुनता हूँ ना कभी तो मेरे गूज़बम्स होते हैं। यस यस इंडीड। और किसी म्यूजिक पे नहीं होते, कौमी तराने पे होते हैं। वाह वाह वाह। और मेरी इतनी जिस तरह वो ख्वाहिशात एक का एक पहाड़ सा बन जाता है, कई दफ़ा दिल ख़राब भी होता है कि हमें जो जिस तरफ जाना चाहिए था शायद पाकिस्तान उस तरफ नहीं जा रहा, लेकिन उसका उसकी सारी की वजह जो है वो एक मुहब्बे वतनी है जो हम सब में है ज़रूर। बिल्कुल आपने ठीक कहा। और देखें मेरी बात सुने, कुछ चीज़ें होती हैं बाय चॉइस, कुछ चीज़ें होती है बाय चांस। हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बड़े खुश नसीब हैं कि हम मुसलमान पैदा हुए, हम पाकिस्तानी पैदा हुए, बट ओनरशिप मैटर्स अलॉट। हमें इस चीज़ को ओन करना है एंड प्राउडली ओन करना है एंड ग्लोबली सबको बताना है कि हम पाकिस्तानी हैं एंड इन एनी फील्ड वी कैन एंड वी विल बी द सक्सेसफुल नेशन इंशाल्लाह। सरार भाई जी जी जी, इसरार भाई की एक बात बताऊं मैं आपको, एक नहीं तीन बातें बतानी फिर इसरार भाई से भी आपकी भी सुनिए। मैं आपको ना इसरार भाई एक दफ़ा मुझे कहने लगे कि मैं छोटा सा था और हमारे घर में ना एक घर के बाहर लॉन था तो उस पर टेबल पड़ी हुई थी तो मैं उसको थोड़े से तोड़ रहा था किसी चीज़ से। ओके। तो एक अंकल वहाँ से गुजरे थे, कहते हैं बेटा क्यों तोड़ रहे हो, नहीं करो। तो मैंने उनसे कहा कि ये तो हमारी टेबल है, आप क्यों मैं कह रहे हैं कि ना तोड़ो, मैं जो मर्जी करूं। बिल्कुल ठीक है। वो कहते हैं नहीं ये सिर्फ तुम्हारी टेबल नहीं है, ये पाकिस्तान की टेबल है। वाह वाह। क्योंकि ये इस पे देखो ना, इस पे दरख्त उगा था, दरख्त किसी ने काटा था, इतनी मुश्किल से टेबल बनाई थी, तो हमारे पाकिस्तान का इसमें पैसा लगा है ना बेटा, छोटे से थे। तो कहते मैं उनकी शक्ल को देखने लग गया और मैंने वो बात नोट कर ली। ये जो अभी आपने बात की थी ना ओनरशिप, Yes, कि हम अगर ओनरशिप नहीं ना कि ये स्ट्रीट लाइट हमारी है, पता है ये हमारे टैक्स के पैसों से ये स्ट्रीट लाइट ली होगी, किसी ने परचेज की होगी, फिर इसमें बल्ब लगा होगा, ये इसको ख़राब नहीं होना चाहिए, अगर ख़राब हुई तो इसको हमने ठीक कराना चाहिए। ये ढकना जो पड़ा हुआ है गटर का, ये भी जो है ये इसमें खुदा ना खास्ता अगर मैंने उठा के बेच दिया तो इसमें कोई गिर गया, किसी बच्चे की जान चली जाए, यानी ये वाली फीलिंग जो है ये हम लोगों को असल में जब ये चीज बचपन में बताई जाती है ना तो ये आपकी पूरी जिंदगी पे असर छोड़ती है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इस चीज ने ऐसा असर छोड़ा मुझके ऊपर कि जब भी कोई भी कहाँ भी कुछ चीज खराब हो रही होती ना मुझे तकलीफ हो रही होती है। Good. मेरी है या नहीं है, अपनी है या नहीं है, मैं ये सोचता हूँ यार ये मेरे मुल्क की है, ये मेरी कौम की है, किसी की तो है ना। और अक्सर बेशतर रात चलते हुए कोई चीज खराब हो रही होती है और मेरे बस में होती है तो मैं उसको ठीक करने की कोशिश करता हूँ। क्या बात है। ख़राब हो रही है उसको रोकने की कोशिश करता हूँ। और जहाँ जहाँ भी मैं रहा फौज के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं जिससे मेरा कोई अमल दखल नहीं था, लेकिन क्योंकि ख़राब हो रही होती थी तो वो मुझे तकलीफ़ हो रही होती थी तो मैं उसको ठीक करने की कोशिश। भाई मेरे ख्याल से हम लोग जो सोसाइटी में एक बड़े अजीब से मरहला है कि हम ब्लेम गेम बहुत करते हैं। अगर हम अपनी इंडिविजुअली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ओन कर लें कि मैं अपने हिस्से की जो सारी जो जिम्मेदारी है मेरी उसको निभा दूं, देन आई विल बी एबल टू से एनीवन एल्स के जी आप भी कोशिश करें। हम अपना खुद करते नहीं हैं और दूसरों पे ब्लेम गेम करते हैं। एक्चुअली बात ये है, अगर हम सब अपने हिस्से का काम शुरू कर दें और अपने आप को दुरुस्त कर लें, सिर्फ अपने आप को दुरुस्त कर लें तो मैं समझता हूँ कि माशरा बेहतरीन बन जाए और सब चीज़ें ठीक हो जाए। हम चाहते हैं सब तो ठीक हो जाए, मैं ना ठीक हूँ, जो मैं कर रहा हूँ वो मैं करता रहूँ, बाकी सब ठीक हो जाए। ये मेरी मैं ही मुझे मार गई है सीरियसली। बट फिर भी जनाब हमारी स्पिरिट्स बहुत हाई हैं और जब भी ऐसे सच्चे और अच्छे पाकिस्तानी हमारे साथ आते हैं तो जज्बा जो है उजागर हो जाता है। बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू है, बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा ब्रेक का क्योंकि मेरे फेवरेट अब्रार भाई आए हैं, लेकिन अब्रार भाई सॉरी टू से एक छोटी सी ब्रेक लेनी है आपको, पता है लाइव ट्रांसमिशन, तो जनाब ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अब्रार भाई इसरार भाई हमारे साथ हैं, देखते रहिए सिटी 42। हमारे बच्चे पलक झपकते ही बड़े हो जाते हैं। नेस्ले नैनगो की यूनिक फॉर्मुलेशन आपके बच्चे की इम्यूनिटी और बेहतर नशोनुमा को सपोर्ट करे। रोक लेती है आपकी निस्बत, तीर जितने हम पे चलते हैं, ओ ये करम है हुजूर का हम पर।
की वो समझते हैं बोलियां सब की वो ही भरते हैं झोलियां सब की ना सुर फूट रहा है लेकिन जो जज्बा जो नीयत जो फीलिंग असर तो वही रखती है ना ब्रार भाई और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत और हम खोटे सिक्के हमारी क्या औकात हमारी क्या साथ बस नबी के सदके ही बस चलते हैं बेशक आपने सही फरमाया डेफिनेशन यही है सही ऐसे वाकई खोटे सिक्के ही हैं ऐसे ही है जी अल्लाह पाक हम सबको अपनी इबादत करने की और रमज़ान मुबारक में रोज़े रखने की हिम्मत तौफीक और ताकत दे जो लोग बीमार हैं उनको शिफा दे और बस दुआएं करें जी दूसरों के लिए दुआएं करें अल्लाह पाक हमारे लिए भी दुआओं के हाथ उठाने का सबब बनाएगा तो जी इसरार भाई अबरार भाई ने कहा कि मैं इसरार भाई की एक बात सुनाता हूँ उसी वक्त मैंने सोच लिया था कि हम इसरार भाई से अबरार भाई की भी कोई बात सुनेंगे बचपन की क्योंकि मुझे ये तो पता है कि अबरार भाई हैं मेरे बड़े भाई लेकिन बहुत शरारती हैं तो इनका भी ज़रा कोई किस्सा सुनाए ना बचपन का इबरार शुरू से ही ना बड़ा धीमे मिजाज का और थिंकर टाइप नहीं बच्चा होता वैसा था आपस में अपने आप में गुम रहना और सोचते रहना और इस तरह की बातें इसकी बचपन में ही ऐसे ही था तो बहुत ज़्यादा शरारती बच्चा नहीं था नहीं थे ये बड़े होकर हुए हैं ये कैसे हुए हैं ये गाने वाले की हद तक शरारती है अच्छा और वो भी मेरे ख्याल में पब्लिक के सेंटीमेंट को देखते हुए अच्छा ये यहाँ पे मैं अबरार भाई को एक क्रेडिट दूंगा कि वी हैव सो मैनी आर्टिस्ट इन पाकिस्तान लेकिन ये सिर्फ अबरारुल हक की एक स्टाइल है कि अपनी ऑडियंस से जिस तरह इंटरेक्ट करते हैं ये मैंने इनके कॉन्सर्ट होस्ट भी किए देखे भी हैं तो वो तो यार आप दिल जीत लेते हैं अबरार भाई जिस तरह आप गपशप लगाते हैं और बड़ा वो माहौल बन जाता है बस वो गपशप असल में वही चीज़ फिर क्योंकि लोग आए होते हैं ज़रा तो एक माहौल एक गप का माहौल ह्यूमर मेरी बड़ी फेवरेट चीज़ है या, या। तो अच्छा अच्छा जोक मैं कहीं से सुनता हूँ तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है और कई दफ़ा बुरे जोक पे भी बड़ी हंसी आती है क्योंकि उस पर हंसी नहीं आ रही होती तो हम इस बात पे हंस पड़ते हैं वा, वा, वा। एक दफ़ा हमारा दोस्त था तो उसको ठंडे लतीफ़े सुनाने का बड़ा शौक था कॉलेज में तो उसका लतीफ़ा अक्सर बड़ा तवील होता था और अचानक अंजाम पजीर भी हो जाता था और समझ नहीं आती थी कोई नहीं हंसता था तो इसी तरह उसने एक लतीफ़ा सुनाया और वो अचानक ख़त्म हो गया अब सब उसकी मुंह की तरफ यूँ करके देख रहे हैं तो एकदम से खुद ही कहता है ऐ लतीफ़ा ना मैं एक बारी गुजर खान भी सुनाया सी उत्थे भी कोई नहीं सी हंसा तो अज लाहौर भी कोई नहीं हंसा क्या बात है क्या बात है तो जनाब इसरार भाई मैं यकीनन आपसे एक मैसेज भी लेना चाहूँगा कि सहारा ट्रस्ट के हवाले से हमारे जितने देखने और सुनने वाले हैं अबरार भाई मैं चाहूँगा इस हवाले से हम ज़रूर बात करें ये महीना बड़ा प्यारा महीना है और लोगों के दिल मोम हो जाते हैं पीपल लाइक टू चैरिटी मैं तो कहता हूँ सारा साल रमज़ान होना चाहिए कसम से एक तो इतनी बरकत और रहमत फील होती है आते ही रमज़ान के बेशक अच्छा जब जाता है तो डिप्रेशन सा भी होता है ट्रू कि लगता है कि कुछ छिन गया है ना बिल्कुल तो हमारी ज़िंदगियों में जो रमज़ान है ना ये इसको बहुत बड़ी गनीमत समझना चाहिए कि इसमें मल्टीप्लाई होती हैं चीज़ें यस रिस्क बांटा जाता है और उसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि हम अपना दस्तरखान वो बड़ा कर लें वो कर लें हमारे लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से आगे कुछ नहीं है वो बहुत ही सादगी से रोज़ा रखते थे और सादगी से इफ्तार करते थे हम जो ये आप करें सारा कुछ लेकिन कम अज़ कम ऐसे दस्तरखान की तस्वीरें शेयर ना किया करें ताकि कोई ऐसे घर जहाँ पर वो नहीं हो सकता वो महसूस ना करें कि ये शेयरिंग वाला महीना है जिस कदर हम शेयर कर लेना लोगों के साथ तो वो है और पूरा शेयर करने वाला नहीं हाँ तस्वीर शेयर करने वाला नहीं आजकल तो ट्रेंड तो यही है नेकी कर फेसबुक पे डाल नेकी कर वाह वाह पहले दरिया में डालता अब ये कि नेकी कर और सोशल मीडिया पे डाल नहीं उधर नहीं ये अल्लाह के उसमें डाल दें और ये छुपी हुई चीजें फिर अल्लाह पता नहीं कितनी पसंद करेगा क्योंकि उसको डायरेक्ट सिर्फ उसी को पता है और किसी को बीच में पता ही नहीं है तो इसलिए रमजान के बड़े फ्यूज़ो बरकात हैं और अल्लाह करे हमें लैलतुल कदर मिल जाए आमीन सुमामीन और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा जी सहारा ट्रस्ट को जरूर याद रखिएगा
बहुत ही ज़बरदस्त इदारा, बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है और प्रूवन। आप वहाँ जाएँ, खुद जाएँ, नारोवाल जाएँ, खुद विज़िट करें। वो कहते हैं कि आग से देखा तो दिल को भाया, तो आप ज़रूर जाएँ और विज़िट करें और सारा ट्रस्ट में अपना हिस्सा खैर डालें। अभी ना वहाँ पे कैंसर की ट्रीटमेंट हो रही है, बहुत सारे पेशेंट। अभी कल की बात है, पेशेंट लेडी थी, उसको कैंसर हो गया था। वो लेडीज़ में कम होता है, मोस्टली मर्दों में होता है। उसकी ट्रीटमेंट हुई है, 4-5 घंटे की सर्जरी हुई है। तो बहुत सारे पेशेंट जो कैंसर के अभी वहाँ पे ट्रीट हो रहे हैं। और अभी हम जो अगला स्टेप लेके आ रहे हैं और अगला जो माइलस्टोन अचीव करने जा रहे हैं वो है कार्डिक सर्जरी। ग्रेट। नारोवाल जैसे एरिया के अंदर पहले ब्रेन सर्जरी शुरू हुई, स्पाइन सर्जरी शुरू हुई, ऑर्थोपेडिक सर्जरी शुरू हुई, कार्डिक अभी कैंसर सर्जरी शुरू हुई। और अभी इस इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर रमज़ान में जब बैठे होंगे तो हम बात कर रहे होंगे कि हम इतने पेशेंट कार्डिक के भी ट्रीट कर चुके हैं, सर्जरी कर चुके हैं। क्या बात है, दिल वाले लोग हैं, दिल की बात की है, दिल तक असर रखनी चाहिए। जनाब हमारे साथ तहसीन सकीना साहिबा भी मौजूद हैं, पाकिस्तान की बड़ी मायानाज कवाल हैं, तो एक कवाली भी हम जरा सुनने आपा। बिस्मिल्लाह। जरूर आज मैं चाहूँगी कि मेरे भाई आए हैं इब्रार भाई, और इनके ऊपर इतना करम है मालिक का, ये बात करना ज़रूरी समझती हूँ कि जितना बड़ा आर्टिस्ट हो, जितनी अच्छी परफॉर्मेंस कर जाए, जब ये आते हैं तो छा जाते हैं। ऐसे आज स्टेज पे छाए हैं तो मालिक इनको तंदुरुस्ती दे, और सबके साथ बहुत अच्छा, मेरे साथ बहुत प्यार करते हैं, इखलाक वाले हैं जी, इखलाक वाले, ज़र्फ वाले, सलामत रखे। और इनके जो इदारा है उसको ज़्यादा सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि आर्टिस्ट जब ये काम करते हैं तो फिर वो उनका रूह बड़ा, आर्टिस्ट का रूह कुछ और होता है। तो ये बड़ा पाक साफ काम है और सब लोगों को इसमें ज़रूर हिस्सा डालना चाहिए। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। आज बड़े भाई हैं तो सामने तो इनकी नज़र है कलाम। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। पूजा मन पूजा, बहुत खूबसूरत कलाम, बहुत खूबसूरत अंदाज, बहुत खूबसूरत आवाज़। और बात हम कर रहे थे, अब्रार भाई ने भी कहा कि बात होती है फील की, असल चीज़ तो फील कर रही है। exactly. आवाज़ और ये सारी चीज़ें तो खुदा की अता है। एक दोस्त ने बड़ी अच्छी बात की, एक बार मैंने गाया तो सुर ज़रा गड़बड़ था मगर फील बहुत अच्छी थी। कहता है एक और टेक ले लेते हैं, एक और टेक ली, पिछली टेक कभी सेव्ड ही थी तो उसमें बड़ा सुर में मैंने गा दिया। मैंने कहा फिर कौन सा रखें इन दोनों में से? कहते हैं ब्रार भाई पहले वाला, क्योंकि ये सुर वाला है वो सच्चा है। क्या बात, ये सुरीला है और वो सच्चा है। बिल्कुल, सच्चे बिल्कुल। की जो पुल होती है ना फील, वो अपनी होती किसी, ऐसा ही है। क्या बात, क्या बात, बिल्कुल, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा। और जनाब बच्चे, सच्चे और बच्चे, ये बड़ी अच्छी बात की है। जब सच्चों की बात हो रही है तो बच्चों की बात कैसे ना, और बच्चे जो है वो कहीं पे भी शोर मचा सकते हैं। और बच्चों का ये रौनक है, ये रौनक है जी। अल्लाह सलामत रखे सारी रौन को। बच्चे कैसे हैं? ठीक ठाक। बच्चे बिल्कुल ठीक है, खैर खैरियत से। आप सुनाएं जी फैमिली। माशाल्लाह बच्चों के बच्चे भी माशाल्लाह ठीक है। आर यू दादा नाना? मैं नाना। रियली? जी जी। माशाल्लाह यार इतना हैंडसम नाना, चेक करें जरा। नाना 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 नाना, बहुत अल्लाह सलामत रखे जी। प्यारे प्यारे जो नवासे हैं इसरार भाई के, नवासे नवासी, उनको भी प्यार, बहुत सी दुआएं, बहुत सा सलाम पूरी फैमिली को। और अब्रार भाई बस वक्त का मुकाबला सख्त वाली बात है, मैं चाहूँगा कि रमज़ान के हवाले से कोई अच्छी बात, कोई प्यारी बात अपने चाहने और देखने वालों को कहना चाहें। बस रमज़ान में शेयर करें जितना हो सकता है। मुझे लगता है कि बस इंसान को अगर आपने दिल से राज़ी और खुश कर लिया ना तो अल्लाह राज़ी हो जाएंगे। अल्लाह मुझे लगता है हमसे यही चाहते हैं कि हम दुनिया को ना एक अमन वाली जगह बना दें, प्यारी सी जगह पर। और रमज़ान से बेहतर कोई ऐसी ऐसा मौका नहीं हो सकता। और फिर कोशिश करें कि फिर रमज़ान कंटिन्यू रहे पूरा साल। हम रमज़ान के आखिर में बॉलर की तरह स्टार्ट ले कर आते हैं कि अभी हम रमज़ान से बाहर जाने लगे हैं, बैकलॉग निकालने हैं सारे, फजर की नमाज मिस होने लग जाती है, बाकी इस तरह की चीज़ें शुरू हो जाती। तो कोशिश करें कि उसके रमज़ान के असरात जो है ना वो आखिर तक रहें। और लैलतुल कद्र को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ढूंढने की कोशिश करें। तो इस साल हम क्यों ना कोशिश करें कि क्या, क्योंकि पहले तो उम्रें बहुत होती थी लोगों की, हज़ार हज़ार साल, कई कई सौ साल, तो हमारी और उनकी इबादत का मुकाबला ही नहीं था। तो अल्लाह ने हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये हज़ार महीनों से बेहतर बेशक एक रात, बेशक तो वो अगर हमें मिल जाए तो उसके लिए कोशिश करनी चाहिए।
और शेयर करें जितना भी कर सकते। और बड़ी खूबसूरत बात की अब्राग भाई ने, और मुझसे जब भी कोई पूछे ना जी रमज़ान कैसा गुजर है, मैं कहता हूँ यार बड़ा जल्दी गुजर रहा है। तो अल्लाह पाक हमारे दिलों को रमज़ान मुबारक में जो तालीमात हम हासिल करते हैं, इबादत करते हैं, पूरा साल ऐसे रखे। अब्रार भाई द ग्रेट, सरार भाई द ग्रेट, आप लोगों के आने का बहुत बहुत शुक्रिया। शहर रमज़ान रौनक बख्शी आपने, अल्लाह आपको सलामत रखे, हंसते मुस्कुराते हैं। यूनिवर्स का गिफ्ट हैम्पर, असगर अली का गिफ्ट हैम्पर, अब्रार भाई और सरार भाई आपके लिए। ब्रेक, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, देखते रहिए सिटी 42। This call early is brought to you by और सेव कर सके अप टू 50% एनर्जी क्योंकि डॉलन्स रिलायबल है। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेहतरीन अमल वो है जिसके बजा लाने पर तुम्हें अपने नफ्स को मजबूर करना पड़े। आई होप यू विल बी होम अर्ली टुनाइट। लव नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका या नबी शहीद कर्बला का गम ना हो रोदे जदा का या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका।
जलता है फुरकत में सीना, मुश्किल हो गया है जीना, पार कर दो सबका सफीना, पार कर दो सबका सफीना, देखे हम सारे मदीना, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। जान कर काफी सहारा ले लिया है दर तुम्हारा, खल्क के वारिस खुदारा, लो सलाम अब तो हमारा, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। रसूल ये सलाम आज रवाना हो कबूल, रब्बे सल्लिम आला रसूलल्ला, मरहबा मरहबा हबीबल्ला, रब्बे सल्लिम आला रसूलल्ला, मरहबा मरहबा हबीबल्ला, हाँ दिखा दो बाहर जीने की, हाँ दिखा दो बाहर जीने की, ताद में आखिर हो ज़ियारत मदीने की, रब्बे सल्लिम आला रसूलल्ला, मरहबा मरहबा हबीबल्ला, मरहबा मरहबा हबीबल्ला, मरहबा मरहबा हबीबल्ला, मरहबा मरहबा Allah, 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 All
I hope you will be home early tonight. Love? I'm gonna have to call you back. Hello? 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 Liye hazir gulam ho jaye salam ke liye hazir gulam ho jaye main sirf de सिर्फ देख लूं एक बार सुबह त्वेबा को बला से फिर मेरी दुनिया में शाम हो से फिर मेरी दुनिया में शाम हो जाए। मूसा जीते रहो, बहुत प्यारा नाम है। आप थोड़ा सा नर्वस हो रहे थे, पसीना आ रहा था, है ना, थोड़ी सी आवाज़ में वो क्या कहते हैं कि अजीब कैफियत हो रही थी, मगर बहुत प्यारा पढ़ा आपने। हुजूर ऐसा कोई इंतजाम हो जाए सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए। जो अर्जी पेश की जाए उसमें आपकी बात नजर आए, क्या आप उनसे कुछ कह रहे हैं, है ना। बेहतरीन मांगने वाला वो होता है जो मांगने के ढब और डंग को जानता हो, फिर खैर भी पड़ती है। माशाल्लाह, मेहनत जारी रखें। मैंने सब कुछ कह दिया। बिल्कुल जी, आपने बहुत खूब कहा जी। आप क्या कहेंगे? बिल्कुल, मोहम्मद मूसा ने बहुत अच्छा पढ़ा। बादब थे, हाथ बांध के आँखें झुका कर, ये एक तरीका है। लेकिन आप किशत बोलने में रे को डे बोलते हैं, हुजूर ऐसा कोई, और ग़ुलाम को अपने ग़ुलाम बोला, और एक हर लैंग्वेज का ना एक एक्सेंट होता है, तो उर्दू का एक एक्सेंट है। आप ज़रूरी नहीं है कि सुबह तैयबा तौ को आप जो है वो पुर करके पढ़ेंगे, सुबह तैयबा भी कह सकते थे आप। तो इसमें अरबी तलफ़ुज़, अरबी लुगत को उसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी अल्लाह करीम आपको बहुत चले। माशाल्लाह जी, मोहम्मद मूसा बहुत अच्छी कोशिश। और अब जी लीना कयूम, आ जाओ बेटा, माइक फिक्स कर लो, मैं कर देता हूँ। बेटियों के सारे नंबर हैं और बेटियों के लिए जी हम हाजिर हैं, और ये ठीक हो गया। चलो जी, बिस्मिल्लाह। ऐसा ही है, क्या खूबसूरत बात है। बिस्मिल्लाह मेरे बेटे। वाह क्या जो दो करम है शहे बतहा तेरा क्या बात है? नहीं सुनता ही नहीं, मांगने वाला बात है। वाह क्या जूदो करम, मैं तो मालिक ही कहूंगा
क्या बात है मेरे बेटे, जो दो करम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक्वाफीना, जो कि वर्ल्ड क्लास हाइड्रो 7 प्रोसेस से प्योरीफाई किया जाता है। एक्वाफीना, प्योरिटी गारंटीड। जब सिर्फ पेंट के पैसे देंगे तो बचत तो होगी, मास्टर पेंट लगवाएं और टोकन के इजाफी खर्चे से छुटकारा पाए। जिसमें नबी की शान बयान की जाए उससे दिल को सुकून मिलता है, कानों को सुकून मिलता है, रूह को भी सुकून पहुंचता है। और ब्रेक पे जाने से पहले अलीना कयूम ने नाते रसूल पेश की थी। मैं चाहूँगा कि शहजाद मदनी भाई और हफ्जा मिसबा आप ही आप लोग। बहुत खूबसूरत, बड़ा अच्छा, मतलब पराई में पड़ा। और वाह क्या जूदो करम है। इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह आपका लिखा हुआ कलाम था। कुछ जगह पर ऐसी मेरी बेटी थोड़ी कमज़ोर हुई, कुछ ऐसी चीज़ें थी जिस पे अंतरे पे भी एक जगह कमज़ोर हुई, फिर वापसी कमज़ोर हुई, फिर जगह एक बीच में लेने की कोशिश की उसमें भी, लेकिन जब ओवरऑल देखा जाए तो बहुत अच्छा पड़ा। बेटी होने के सारे नंबर भी और फिर कलाम का इंतखाब बहुत प्यारा था। जीते रहो मेरे बच्चों। अच्छा जी, यहाँ पर मैं एक बात आप सबसे शेयर करना चाहूँगा, मदी भाई आपसे भी, कि शहर रमज़ान में ये बात कहना जिसने शुरू किया कि बेटी होने के सारे नंबर आपके हैं, जनाब सैयद मुकद्दस काजमी साहब, कल हम हॉस्पिटल गए थे उनको मिलने के लिए, उनका चेहरा मुबारक हमने देखा और दिल को बड़ा सुकून मिला। और वो उन हस्तियों में से हैं कि जो अगर अपनी आवाज़ यकीनन खामोश थे लेकिन फिर भी उन्हें देखकर सुकून मिल रहा था, क्योंकि जिस तरह वो शान बयान करते हैं नबी की और मौला करीम की। तो मैं आप सबसे ये बड़ी इल्तमास करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा कि अपनी दुआओं में सैयद मुकद्दस काजमी साहब को याद रखें। अल्लाह पाक उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। और मैं उनसे कह कर आया हूं कि जल्दी से ठीक हो जाएं, शहर रमज़ान आपके बगैर नामुकम्मल है। मुकद्दस भाई आपके लिए बहुत प्यार, बहुत दुआएँ, अल्लाह आपको सलामत रखे। और मुकद्दस भाई ने ही सबसे पहले शहर रमज़ान में ये कहा था कि बेटी होने के सारे नंबर आपके, तो बेटियों के लिए बहुत एहतराम, बहुत प्यार। बिलाल भाई, मुकद्दस भाई एक ऐसी शख्सियत है जिनकी वजह से मैं यहाँ पर हूँ। मेरा पहला प्रोग्राम जो हुआ था वो मुकद्दस भाई के प्रोग्राम पे मैंने ये ज्वाइन किया था, और उन्होंने मुझे इतना अप्रिशिएट किया था और मेरे हिजाब को और हर चीज़ को उन्होंने इतना अप्रिशिएट किया था कि अल्हम्दुलिल्लाह आज उनकी दुआएं, उनकी वो मोहब्बत है कि आज मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। अल्लाह सलामत रखे जी, ढेरों सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और मुकम्मल शिफा अता फरमाए ताकि वो जल्द हमारे बीच में मौजूद हों। अलीना कयूम, आपने बहुत अच्छा पढ़ा, बहुत मीठा, बहुत सुरीला था। सबसे अच्छी बात ये थी कि आपने कहा कि ये अब सीख रही हैं। जब ऑडिशन में आई थी तो इनकी जो रिसाइटेशन थी वो इससे थोड़ी वीक थी, लेकिन अभी ऐसा लग रहा था कि आता है लेकिन निभाया नहीं जा रहा। तो ये प्रैक्टिस इंशाल्लाह आपको जो है वो परफेक्ट बना देती है और इन फ्यूचर बहुत एक्सपेक्टेशन है आपसे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह अपा, आप क्या कहेंगी? आपने भी बहुत खूब से सुना और जी, बहुत अच्छा और बड़ी अच्छी पिक थी बच्ची की और बड़ा खूबसूरत वॉकर है, लेकिन जब बंदा थोड़ा सा वो कैमरे के सामने थोड़ा सा कंफ्यूज होता है। मैं ये समझती हूँ कि इसके अंदर वो सारी चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन थोड़ा सा वो नीचे वाले जो सुर थे वो थोड़े से फिसल गए, लेकिन आप जैसे इतने अच्छे उस्ताद हैं आपके, तो इंशाल्लाह आप सीखते रहें, आप बहुत बुलंदी तक जाएंगे।
क्या बात है जी, कैमरे के सामने मैं भी बड़ा कंफ्यूज हो जाता हूँ, सीरियसली कैमरे के सामने आज तक हम कंफ्यूज होते हैं, तो ये बच्चे जो यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर आके पढ़ना ही बड़ी बात है। और अब जनाब हमारे सुकून की आवाज़ के लास्ट कंटेस्टेंट जो हैं हसन खालिद, बिस्मिल्लाह। ختم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی سد کو یقین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین کہ دست قدرت نے بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے ہاں کہ دست قدرت نے ایسا بنایا اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین ماشاءاللہ تیرا سکرما کل جہان ہوا اس زمین میں ہوا آسمان نعمتوں میں برکتوں کا کمال یہ سنہرا سالار روح افزا زندگی مبارک کما صلی تعالی ابراہیم وعلی آل ابراہیم وہ سارا لکھنے والے سید نفیس الحسن شاہ صاحب ہیں آپ نے دیکھا ہوگا جی جی وہ جی بڑا گرین کلر کے اندر جی ہیں وائٹ ریورس کیا ہوا تھا اس کو لیکن کیا خوبصورت لکھا شاہ صاحب آپ آباد رہیں شاد رہیں اور حسن خالد بہترین انتخاب بہترین انداز اور ایک جگہ تو خود سجایا تجھے اتنا خوبصورت تم نے کہا کہ میرا دل خوش ہو گیا میں مزید نہیں بس یہی کہوں گا کہ بہترین سے بھی بہترین ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی آپا جی بالکل آپ نے بہت اچھا پڑھا آواز آپ کی جو استائی تھی وہ بہت اچھی تھی اور بہت جاندار تھی لیکن جب انترے میں آپ گئے تو کہیں پہ ایسا لگ رہا تھا کہ سر تھوڑا اونچا پڑ رہا ہے آپ کو اور اس میں آپ سے جو جگہ آپ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ نہیں کہی جا رہی تھی اور ایک جو ہمیشہ میں کہتی ہوں کہ ہمارے نعت خوانوں میں یہ ٹرینڈ ہے کہ لفظ ہوتے ہیں اور کہ دستے قدرت نے ایسا بنایا تجھے کہ لفظ آپ نے یوز نہیں کرنا یہ اضافت ہے اصلی شاعری جو ہے نا جب کمپٹیشن میں آپ نے ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے دستے قدرت نے ایسا بنایا تجھے ٹھیک ہے کہ دستے قدرت نے ایسا بنایا تجھے یہ نہیں کہنا باقی ماشاء اللہ اوور آل بہت اچھا تھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ہوتی ہے میں معذرت
इसकी एक वजह वैसे ये होती है कि बच्चे जगह लेने के लिए ना छोटी सी एक सहारा लेते हैं, तो वो मतलब शायरी के स्वरूप के साथ नहीं होता, लेकिन वो अपनी शक्ल को कायम रखने के लिए ऐसा कोई कर जाते हैं। जैसे कि हम मियाँ मोहम्मद बख्श आरफी खड़ी रहमतुल्लाह के जब वो जो अशार पढ़ते हैं तो उनको आपको पता है ना कि कई दफ़ा वो बंदा पहले उसका वो फिर वो उसको जागे जागा कहता है इस तरह। बात ये है ना कि एक्चुअली यहाँ पे टाइम इनको बहुत लिमिटेड मिला है, और छोटे से टाइम में थोड़े से टाइम में आपने अपना बेस्ट करके दिखाना है। माशाल्लाह, कोशिश तीनों ने बहुत अच्छी की। तो लेकिन आज के हमारे सुकून की आवाज़ के विनर आप बताएं भाई, मेरे लिए तो सारे ही विनर है यहाँ पर। मैंने तो कहा है कि कभी हार नहीं, प्यार ही प्यार है यहाँ पर। मेरी बहन बताए, बात ये है कि ना मैं आज मदनी भाई वाला रंग अपनाऊंगी कि आप इन दो बच्चों को मेरे हिसाब से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप इन्हें मौका दें। जनाब अब 11वां रोज़ा शुरू हो गया, मुकाबले का जो मरहला है वो बहुत ज़्यादा सख्ती की तरफ जा रहा है, क्योंकि कंपटीशन है आपको पता है, फाइनलिस्ट हमारे इकट्ठे हो रहे हैं। तो आज के हमारे विनर हैं जनाब हसन खालिद, हसन के लिए ज़रा तालियां बजाएं। माशाल्लाह जी। और हमारी जो बेटी है अलीना कयूम और मोहम्मद मूसा, इनके लिए भी तालियां बजाएं। ये हुई ना बात। तो यहाँ पे मैंने जैसे कहा कि यहाँ हार नहीं सिर्फ प्यार है, तो जनाब आपने बिल्कुल दिल छोटा नहीं करना, अभी ज़िंदगी में बड़े मौके मिलेंगे और आपको कॉन्ग्रेचुलेशन कहेंगे कि आप अगले जो राउंड में जो है क्वालिफाई कर गए हैं। और अब जो मेरे बहन और भाई बड़े प्यारे से यहाँ पर आज मदनी भाई तोप पहन कर आए हैं, सऊदी अरब में इसको तोप कहते हैं जी, वैसे इसको पाकिस्तान में तोप कहते हैं। पाकिस्तान में तो उन जी बड़ी तोपा चल दिया ने, हर कोई तोप है, तू जानता जानता ऐसे किसी ने कह देना तो बड़ी तोप है गए। लेकिन जनाब ये वो वाली तोप है जो पाकिस्तान में होप है, सऊदी अरब में तोप है और पाकिस्तान में होप है, होप है वो भी ना रह गई अब। अल्लाह पाक जनाब हम होप जो है वो बेहतरीन रहे। मैं चाहूंगा कि आप दोनों हमें एक खूबसूरत सा कलाम अगर सुना दें। बिल्कुल बिस्मिल्लाह जी, आज वैसे सलाम में बहुत कैफियत है, माशाल्लाह दिल कर रहा है कि एक ऐसा हमने पिछले दिनों भी पढ़ा, लेकिन सबकी फरमाइश है। कशफ दु जाबे जमाले ही हसन जमीयो साले ही सल्लो अलैहि वाले ही सल्लो अपना बना लिया ये बड़े। यार रोजे में बात का जवाब तो दे दें, मुझे पता है रोजा है, लेकिन बताएं कैसे आप सब ठीक ठाक हैं? हाँ पाकिस्तानियों ना हमेशा तरला पाना पैंदा है कि यार प्लीज़ सानू दस दियो। तो चलिए जी आपको वेलकम करते हैं शहर रमज़ान में, बहुत बहुत खुश आमदीद। बड़े भी हैं, बच्चे भी हैं, नौजवान भी हैं, 10 जवान हैं बल्कि। वो एक पारी सी बच्ची है जिसके पास वो उधर, उसको माइक दें जी। क्या नाम है आपका? उज़्मा दानिश। उज़्मा दानिश जी। और आपके साथ कौन है? बिस्मा। और वहाँ पे कौन है? अब्दुल रहमान। और वो कौन है? फातिमा। दीवार से भी पूछ लो आप कौन है। मजाक कर रहा हूँ, इधर इन बच्चों का भी तारुफ करो है ना। इधर आपका क्या नाम है? नाम बता दो। नो बता दो, बता दो नाम बता दो। नहीं बताना, चलो आपका नाम हम गुड़िया रख लेते हैं, आगे भाई को भी दें। सारी फैमिली माशाल्लाह। मोहम्मद दानिश। मोहम्मद दानिश, क्या बात है। आपका नाम? मिसेस दानिश। मिसेस दानिश। आपका नाम? अम्बरीन रजा। अच्छा जी, आपका क्या नाम है? मिराज रजा। क्या बात है जी, अल्लाह की रजा। आपका क्या नाम है? मिसेस मिराज। मिसेस मिराज। और ये गोदी में कौन है? ये मेरा बेटा है। क्या नाम है जी इनका? मोहम्मद हाशिम। मोहम्मद हाशिम, बिजी हैं आप? चलो कोई बात नहीं, इजी है ना आप। और ये साथ भी आपकी फैमिली है जी? अच्छा चलें, फिर भी इनका भी तारुफ करवा दें। कैसी हैं आप? ठीक है। क्या नाम है आपका? सोफिया। सोफिया। अच्छा आप मूसा की अम्मी हैं? हाँ जी, बड़ी अच्छी आवाज़ थी जी मूसा की, और आप बड़ी अच्छी अम्मी भी हैं आपकी। आप सबको खुश आमदीद कहें। बच्चों में से क्या कुछ सुनाएंगे आप, कोई तैयारी करके आए हैं? वो बच्चों को दे दें जी फौरन माइक। बड़ी प्यारी फैमिली है जी हमारे साथ आज शहर रमजान का हिस्सा बने। जल्दी से सुनाओ मेरा बेटा, क्या सुनाओगे? मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोजा मदीने में है, मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं
मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। माशाल्लाह उल्फत मदीने से यूं ही नहीं मेरे आका का रोजा मदीने। माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह जी, हमारी बेटी ने बहुत अच्छी नात पढ़ी है, माशाल्लाह बहुत खूब। और जनाब टेस्टलैंड का जो गिफ्ट हैंपर है वो आपके लिए। अब माइक ज़रा अगली रो में दे दीजिए, यहाँ पर ज़रा इन पीछे पहले, हाँ पहले पीछे दे देते हैं। ठीक है बेटा, उनको दे दो। जी जी, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। क्या नाम है आपका? अलीशा। अलीशा क्या करती हो? मैं स्टडी। क्यों? चलो अच्छा करती हो। बड़े होकर क्या बनना है? बड़े होकर क्या बनना है? बड़े होकर मुझसे जब बचपन में जो भी पूछता था बड़े होकर क्या बनना है, तो मैं कहता था दूल्हा। लग रहा हूँ ना दूल्हा आज। मेरे लिए तालियां बजाएं। देखें क्या बात है, देखें ये दिल से तालियां बजाई हैं इन्होंने। अच्छा अच्छा, चलिए अल्लाह आपके नसीब अच्छे करे, आप जिंदगी में जो भी प्रोफेशन अडॉप्ट करें अल्लाह आपको उसमें कामयाब करे। साथ फैमिली है? ये फ्रेंड है। फ्रेंड है, फिर छोड़ें इनको, इनसे बात ना करें, नहीं फ्रेंड से भी बात करा दें जी। क्या जी, फ्रेंड का नाम क्या है जी? मुस्फिरा। अच्छा, और वो छोटी सी गुड़िया कौन है? कज़न है। कज़न है, फ्रेंड कज़न, कज़न से भी बात करा दें। क्या नाम है आपका बेटा? मायदा। मायदा, ज़बरदस्त। और ये साथ भी आपकी फैमिली है? अच्छा ठीक है। गोल्डन पर्ल का जो गिफ्ट हैम्पर है रामीन, वो इनके लिए है। ठीक है, उनको भी माइक दें जी, साथ बैठे हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? कैसे आना हुआ? फ्रेंड के साथ आई हूं जी। फ्रेंड के साथ आई हूं। फ्रेंड के साथ आई हैं? अच्छा अच्छा, सो बिस्मिल्लाह जी, आपको खुश आमदीद कहते हैं। क्या नाम क्या आपका? आमना शाहिद। आमना शाहिद। आमना शाहिद, और आपका क्या नाम है? सहर जवेद। जबरदस्त, क्या करते हैं आप लोग? पढ़ते होंगे यकीनन, और लड़ते होंगे कभी कभी। पढ़ाई और लड़ाई दोनों ज़रूरी है साथ साथ। ठीक है ठीक है जी। यहाँ पे भी एक फैमिली बैठी है, इनको भी ज़रा माइक दे दीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम। तीनों शर्मा रहे हैं, मास्क पहन कर आए हैं। खैरियत है इस उम्र में भी इतनी शर्म? अल्लाह है, हैं खुदा जब हुस्न देता है नज़ाकत आ ही जाती है, तो ऐसी कैसे नज़र ना लग जाए। सर क्या नाम है आपका? मोहम्मद अमीन। मोहम्मद अमीन। मोहम्मद अमीन, हाँ जी। अच्छा क्या करते हैं सर आप? इलेक्ट्रिशियन का काम। इलेक्ट्रिशियन। अच्छा इलेक्ट्रिशियन, जबरदस्त यार, मुझे नंबर देके जाना है आपने, मुझे काम पड़ता रहता है। ठीक है ना, तो जनाब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं, और आपके लिए भी कर्शी का जामे शरी का गिफ्ट हैम्पर है। अब जरा माइक आगे दे दीजिए, मूसा माइक पकड़ो, शाबाश, ये आगे इनको दो जी। बिल्कुल, ये छोटी सी मम्मी है और छोटा सा उनका बेबी है। क्या नाम है आपका? निमरा। निमरा, और इनका क्या नाम है जी? मिंसा। अच्छा, ये कितने साल की है? ये 5 मंथ्स की। और आप कितने साल की है? मैं 20। ओहो, एज नहीं बताते, मैंने तो ऐसे ही पूछा था। ओहो, मर्दों की तनख्वाह नहीं पूछते, लड़कियों की एज नहीं पूछते। बच्चे के लिए जी बहुत प्यारा बच्चा है, इसके लिए टिफिल का गिफ्ट हैम्पर है, आप ही को दे दें। आप ही, आप सिंध से आई हैं आपने मुझे बताया था जी। तो आप तो ससुराल, मेरा मतलब ससुराल से आई हैं मेरे। हाँ जी। तो आपको बहुत बहुत खुशामदीद कहते हैं हम। कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। क्या करती हैं आप? मैं बस हाउस वाइफ हूँ, कुछ भी नहीं। मैं बस हाउस वाइफ हूँ। हाउस वाइफ जो है वो जिंदगी की बस चलाती हैं, बस नहीं पूरी बस चलाती हैं हाउस वाइफ, तो जिंदगी चलाती हैं। नातखवां भी हूँ। माशाल्लाह, कुछ सुनाना चाहेंगे आप? जी। आप एक एक शेर सुना दीजिए। तुम सा तो हसी लताफत है के साया नहीं कोई। सुभान अल्लाह। ये शान लताफत है के साया नहीं कोई। अब मेरी निगाह, माशाल्लाह सुभान अल्लाह। और आप अलीना की अम्मी हैं? अलीना से तो मैं नाराज़ हूँ, सख्त नाराज़ हूँ भाई। कंपटीशन में हार जीत होती रहती है, इस पर रोने वाली क्या बात होती है, रोना शुरू कर दिया। मैंने कहा बस नाराज़ हो गया, मैं सिर्फ हंसने वालों से दोस्ती करता हूँ, बाकी सबसे नाराज़। तो रोना नहीं चाहिए बेटा, हार के बाद ही जीत है, यही दुनिया की रीत है।
माशाल्लाह जी, मेहनत और मोहब्बत यही होती है जीत की जो कॉम्बिनेशन होता है। माइक आगे दे दीजिए, सुकून की तरफ से गिफ्ट हैम्पर, क्योंकि आपकी आवाज़ बड़ी पुरसकून थी। आगे दे दीजिए माइक उस फैमिली को। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? अच्छा एक मिनट, आपका क्या नाम है बेटा? इकरा शहजाद। इकरा, और भाई? भाई हैं साथ? भाई आपका क्या नाम है? कोनिया क्यों मार रहे हो? अजहान अली। कोनिया क्यों मार रहे हो उसे? कोनिया क्यों मार रहे हैं? अच्छा आपकी मामा साथ हैं? जी। अस्सलाम वालेकुम मामा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, ठीक हैं आप? खैरियत से हैं? अच्छा तो कुछ सुनाना चाहते हैं आप भी? ये नाच बिल्कुल सुनाओ छोटा सा मेरा बेटा, चले। उन जैसा कोई अब तक ना हुआ, उन जैसा कोई होगा भी नहीं, इस कमल कोश पे मैं कुर्बा, सीरत भी हसी, सूरत भी हसी, क्या उनका मका वो मर्तबा है, इस बात से अंदाजा कर लो, आगाज है उनकी मंजिल का, झुक जाए जहां जिब्रील अमी है, उनके एक कबूल नहीं क्या। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी कोशिश की आपने, और आपके लिए भी टेस्ट लैंड का जो है वो गिफ्ट हैम्पर है। बहुत अच्छे भाई बेटा, बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस। क्या नाम है आपका? जुनेद। जुनेद, चुन्ने से जुनेद हैं। जुनेद आपने बड़े होकर क्या बनना है? चल यार दूल्हा ही बन जाए। अच्छा इधर इस फैमिली को माइक दे दें। रामीन बेटा माइक, माइक। ये हमारी बड़ी प्यारी सी फैमिली जनाब जी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप बहन? क्या नाम है आपका? मिसेज अदनान। मिसेज अदनान, मिसेज अदनान। अदनान साहब, अदनान साहब कैसे हैं? बोलती बंद है ताड़ी हैं, ऐसा तो नहीं होता घर भी? हाँ जी होता। माइक जरा करीब रखें बहन। नहीं ऐसा तो नहीं है जी, ऐसा तो नहीं होता वैसे। अच्छा ऐसा नहीं होता। तीनों माशाल्लाह बहन भाई साथ आए हैं, क्या नाम है इनका जरा तारुफ करवाएं। हुज़ैफा। हुज़ैफा, साथ बहना का नाम क्या है? माशाल्लाह बड़ा प्यारा नाम है, आपका क्या नाम है? नून फातिमा। नून फातिमा, वेरी गुड जी। मरहबा का गिफ्ट हैम्पर आपके लिए, टेस्ट एंड का गिफ्ट हैम्पर आपके लिए है, और गोल्डन पर्ल का भी गिफ्ट हैम्पर आपके लिए है। वो एक माइक जरा पीछे दे दें, पीछे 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 पीछे। हुज़ैफा जरा माइक पीछे दे दोगे? पीछे बेटा, पीछे पीछे पीछे। हाँ जी आप कुछ सुनाएंगे बेटा? ओह सॉरी, आप तो मेरे हम उम्र बल्कि मेरे से बड़े लग रहे हैं, आप कुछ सुनाना चाह रहे हैं? नहीं नहीं सर, बेटा माइक पे बोलते हैं ना, माइक इसलिए आपको सर, वो एक बच्ची ने सुनाना था। जी जी सुनाए, बिल्कुल सुनाए, चलो सुनाओ जी। मैं तो उम्मती हूँ ऐ शाह उमम, मैं तो उम्मती हूँ ऐ शाह उमम, कर दे मेरे आका अब नजरे करम, मैं तो बेसहारा हूँ दामन भी है खाली, मैं तो बेसहारा हूँ दामन भी है खाली, नबियों के नबी तेरी शान है निराली, मैं तो उम्मती हूँ ऐसा उमम, कर दे मेरे आका अब नजरे। माशाल्लाह माशाल्लाह जनाब, और बड़ी प्यारी फैमिली हमारे साथ है। यूनिवर्स का गिफ्ट हैम्पर इनके लिए है, और टेस्ट लैंड का भी गिफ्ट हैम्पर इनके लिए। करशी, करशी जामेश्वरी का, करशी जामेश्वरी और यूनिवर्स का। और ये छोटा सा क्यूट सा बेबी देख रहे हैं वो, जरा वहाँ पे देखो, वहाँ पे देखो, वो देखो, ऐसे कर दो, ऐसे माँ कर दो, माँ कर दो ऐसे। वाह, मिलते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए सिर्फ 42। The finest inverter that helps me create my own world. Introducing the Higher Inverter Series with full BTUs for powerful cooling, built-in UV protection and anti-corrosion coating for long life. Higher Inverter Series, the finest AC. Higher. Cancer Care Hospital में इन मरीजों के चेहरों पर मुस्कुराहट आपकी वजह से है। आपकी ज़कात से, आपके एहतियात से। कैंसर केयर हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर लाहौर। आई होप यू विल बी होम अर्ली टुनाइट। लव, आई एम गोना हैव टू कॉल यू बैक। हेलो हेलो हेलो, हेलो?
बोलो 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 बोलो, खुश आमदीद शहरे रमजान में। माशाल्लाह भाई अली हमदानी हमारे नए होस्ट आए, इनके लिए तालियां बजाएं बहुत सारी। वेरी गुड वेरी गुड। जनाब आज हमारे शहरे रमजान में इतने प्यारे प्यारे होस्ट आए हैं और हम इनको वेलकम कहते हैं। और जनाब हमारे बहुत ही मौजूद और मोहतरम शख्सियात उलमाए दीन हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, अलामा सैयद हसन रज़ा अफ़नानी साहब और मुफ्ती मोहम्मद अवैस सईद साहब। आप लोगों को भी बहुत बहुत खुश आमदीद कहेंगे। कैसे लगे आपको हमारे नए होस्ट? माशाल्लाह बहुत अच्छे लगे जी। बहुत प्यारे हैं ना। माशाल्लाह मासूम। वो तो पुराना होस्ट भी था नहीं जी? थोड़ा थोड़ा माशाल्लाह। अलामा साहब आज हमारा मौजू है मगफरत का अशरा आगाज़ हो गया है माशाल्लाह, आज 11वां रोज़ा है, तो मैं चाहूँगा कि आप मगफरत के अशरे के हवाले से बयान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परवरदिगार आलम ने इंसान को जो बहुत सी नेमतें से नवाजा है, उनमें से एक नेमत जो अल्लाह ने हमें अता की है वो इस्तिग़फ़ार की नेमत है। हमारे पास जो कुछ है ये सब अताए रब्बुल जलाल है, चाहे वो हमारी बसारत है, समात है, नुत्क है, हमारी सांसें, हमारे वजूद का हर एक हिस्सा, कायनात अमकान के हर हर ज़र्रा अल्लाह की बहुत बड़ी नेमतें हैं। और ये सारी नेमतें ऐसी नेमतें हैं इनमें से अगर इंसान किसी एक नेमत का भी शुक्र अदा करना चाहे तो इंसान उसका शुक्रिया अदा नहीं कर सकता। मगर यही इंसान जो है कि इसके लिए अल्लाह ने इसको ख़बरदार भी किया था, या बनी आदम इन शैतान अल्लाह का अदुव मुबीना, कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। अब वो चूँकि शैतान ने इब्तदाए मरहला खिलकत इंसानी से ही अल्लाह जुल जलाल से ये बात करते हुए उसने कहा कि परवरदिगारा मैं इसको सजदा नहीं करूंगा, चूँकि तूने इसको खाक से खल किया और मुझे आग से पैदा किया। और फिर खुदा से उसने मोहलत मांगी इला योम युबासून, और क्या करने के लिए लाग वैन नहुम जमीया, कि मैं इन सब को तेरे रास्ते से उचक कर ले जाऊंगा। और वो लम्हा ब लम्हा इंसान को गुमराह करता है, खुदा के रास्ते से हटाता है, अपनी बंदगी में ले आता है, खुदा के किले से इताअत के किले से निकाल के खुदा की मासीयत के दलदल में इंसान को डाल देता है। लेकिन वो इतना करीम है कि उसने इंसान के लिए एक रास्ता रखा है कि इंसान चाहे गुनाहों में जितना भी लथड़ा हुआ हो, वो अल्लाह की तरफ जूँ रजू करता है, खुदा फिर उसको अपने सीने से गोया के हदीस कुदसी के अल्फाज के मुताबिक लगाता है और कहता है मेरे बंदे मैं तेरा मुंतजर था, तू इतना अरसा कहाँ था। ये इंसान उसकी नाफरमानी पे नाफरमानी करता जाए, कोताहीियों पर कोताही करता जाए, गुनाह पर गुनाह करता जाए, वो आखिरी मरले में भी यही कहता है या इबादी ए मेरे बंदे। इंसान अल्लाह को एक मरतबा कहता है या अल्लाह, वो 70 मरतबा कहता है लबैक या अब्दी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे बंदे बता तू क्या चाहता है, मैं तुझे अता करना चाहता हूँ। और ये रमज़ान मुबारक में तो ये है कि खुदा खुद सवाल करता है कि मुझसे मांगो, खुदा खुद फरमाता है कि मुझसे मांगो मैं ताकि तुम्हें अता फरमाऊँ। और ये जो अशरा अशरा रहमत के बाद अशरा रहमत अशरा मगफरत है, ये अशरा मगफरत यानी इंसान जो है वो अल्लाह की तआत की तरफ मुतवज्जे हो और उसमें कसरत के साथ इस्तगफार करे, अपने गुनाहों की बख्शिश मांगे और इस उम्मीद के साथ कि परवरदिगार आलम उसके गुनाहों को बख्श देगा, और इस इरादे के साथ कि आइंदा वो गुनाह नहीं करेगा, अपने परवरदिगार की नाफरमानी नहीं करेगा। वो इतना करीम है, मैंने तकरीबन हर साल ये रवायत नकल करता हूँ और इस साल भी इजाज़त चाहूँगा नकल करने की, और रवायत इतनी क्या कहूँ कि लतीफ़ाना अंदाज़ है उसका कि ख़ुद मेरी अपनी रूह को साइकिल करने के लिए ये रवायत जो है इस अशरे रहम मगफरत की इब्तदा में समझूंगा कि काफ़ी कफाई करेगी। रवायत की लफ्ज़े हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इंसान अगर पूरी ज़िंदगी गुनाहों में गुजार दे और अपनी ज़िंदगी के आखिरी साल में, रवायत की लफ्ज़ यह है कि मन ताबा कबला मौत ही बेसनत कबल अल्लाह तौबा, तो कि मरने से अगर इंसान एक साल पहले तौबा करे ना तो अल्लाह तो भी उसकी तौबा कबूल फरमाता है। फिर रहमत खुदा ने रहमत लिल आलमीन ने रहमत को और वसीक फरमाया, फरमाया अला इन्ना सनतन कसीरा, ये एक साल बहुत ज़्यादा है। मन ताबा कबला मौत ही बिस्तत अशारन कबल अल्लाह तौबा, तो मरने से 6 माह पहले तौबा करे तो भी अल्लाह तौबा कबूल करता है। फिर रहमतुल आलमीन ने रहमत खुदा को और वासे किया, फरमाया अला इन सितत अशारन कसीरा, ये 6 महीने बहुत ज़्यादा हैं। मन ताबा कबला मौत ही बेशारन कबल अल्लाह तौबा, तो मरने से 1 महीना पहले तौबा करे। फिर फरमाया महीना भी ज़्यादा है। मन ताबा कबला मौत ही बेसबूल याम, फिर फरमाया हफ्ता भी ज़्यादा है। फिर फरमाया मन ताबा कबला मौत ही बे यौमिन, जो मरने से 1 दिन पहले तौबा करे। फिर फरमाया अला इन यौमन कसीरा, ये 1 दिन भी बहुत बड़ा,
पड़ा है। फिर फरमाया मन तौबा कबला मौत ही बेसातिन, जो मरने से एक घंटा पहले तौबा कर ले फिर भी अल्लाह उसकी तौबा कबूल करता है। फिर रहमतुल्लाह अलमीन ने फरमाया अला इन्ना सातन कसीरा, ये एक घंटा भी बहुत बड़ा है। मन तौबा कबला मौत ही बेदकीकतिन कबला अल्लाह तौबा, तो मरने से एक मिनट पहले भी तौबा करे तो भी अल्लाह तौबा कबूल फरमाता है। फिर फरमाया अला इन्ना दकीकतन कसीरा, ये एक मिनट भी 60 सेकंड में मुहित होता है। मन तौबा कबला मौत ही बेगरगरतिल मौत कबला अल्लाह तौबा, तो मौत की हिचकी आने से पहले भी अगर इंसान तौबा करे तो भी अल्लाह उसकी तौबा को कबूल करता है। परवरदिगार आलम जब इंसान तौबा करता है और खुदा की बरगाह में अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह कहता है कि वो ज़ात की जो कुल रहमत है कुल इस्मत है, वो ज़ात की जो वजह तख्लीक़ कायनात है, वो ज़ात की जिसके वजूद से अल्लाह ने अम्बिया को खल्क़ किया, वो ज़ात के जो औलिया जिसकी खाक पाक का सदका है, वो ज़ात भी रोज़ाना में 70 मरतबा कम अज़ कम और 100 मरतबा और इसी तरह बहुत सी रवायात में 70,000 मरतबा इस्तग़फ़ार करते थे। और इस्तग़फ़ार करने का फ़ायदा फ़कत ये नहीं कि इंसान के गुनाहों की बख्शिश होती है। अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब के पास एक सवाली हाज़िर हुआ, हज़रत अम्मार रवायत करते हैं कि वो सवाली जब आया तो उसने अर्ज़ किया कि मैं तंगदस्त हूँ, मुफलसी का शिकार हूँ, कोई वजीफ़ा अता फरमाइए। आपने फरमाया इस्तग़फ़ार करो। दूसरा सवाली हाज़िर हुआ लम्हे बाद, उसने कहा मेरे यहाँ औलाद नहीं है, मुझे कोई वजीफ़ा अता फरमाइए। आपने फरमाया इस्तग़फ़ार करो। तीसरा हाज़िर हुआ, उसने कहा जी मेरे पास फसलें हैं मगर उनके ऊपर खेत हैं, फल नहीं है, खजूरों के दरख्त हैं, फल नहीं है। चौथा आया, उसने कहा मेरी बकरियां हैं लेकिन बकरियां जो हैं वो ब्याही नहीं जाती, आगे नस्ल बढ़ने के लिए समान नहीं है। यानी जो भी आता गया हज़रत फरमाते गए 6-7 सवाल ही आए, आपने फरमाया इस्तग़फ़ार करो। हज़रत उमर फरमाते हैं या मौला या ए आका कि आपने हर एक को एक ही नुस्खा दिया है। फरमाया मैंने अपनी तफसीर दी, ये खुदा कुरान में फरमाता है कि अगर तुम इस्तग़फ़ार करोगे मैं तुम्हारी नस्ल बढ़ाऊँगा, रिस्क में फ़ज़ा फरवानी करूँगा, खेतियों में जो है खेतियाँ उगेंगी और तुम्हें बरकत हासिल होगी। बहुत खूब अलामा साहब आपने बयान फरमाया और अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बी व अतूबु इलैह। एक छोटा सा ब्रेक अगर आपकी इजाज़त है, हमारे जो नए होस्ट हैं अली हमदानी साहब ब्रेक लेंगे, वहाँ पर देख कर को कि एक ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे। ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे, ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे। This Aftar Countdown is brought to you by... So are you ready to live something more? 042-111-666-888 हमारे बच्चे पलक झपकते ही बड़े हो जाते हैं। नेस्ले नैनगो की यूनिक फॉर्मुलेशन आपके बच्चे की इम्यूनिटी और बेहतर नशोनुमा को सपोर्ट करे। एक्वाफीना, जो कि वर्ल्ड क्लास हाइड्रो 7 प्रोसेस से प्योरीफाई किया जाता है। एक्वाफीना, प्योरिटी गारंटीड। Introducing the higher inverter series with full BTUs for powerful cooling, built-in UV protection and anti-corrosion coating for long life. Higher inverter series, the finest AC. Higher. क्या ही अफजल हो कि किसी की दुआ ले ली जाए, आप भी ज़कात और अत्यात देकर शामिल हो जाएं मासूम दुआओं में। Yunus Mobile, wholesale dealer. All mobile brands available. 33 years of trust. YunusMobile.com, symbol of trust. कैंसर केयर अस्पताल में इन मरीजों के चेहरों पर मुस्कुराहट आपकी वजह से है, आपकी ज़कात से, आपके एहतियात से। कैंसर केयर हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर लाहौर। Hey, go!
एक्वाफिना, जो कि वर्ल्ड क्लास हाइड्रो 7 प्रोसेस से प्योरीफाई किया जाता है। एक्वाफिना, प्योरिटी गारंटीड। फीचरिंग أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته وأتوب إليه. أي الله میرے گناہوں کو بخش دے اور میری توبہ قبول فرما. This quick recipe is brought to you by आलू की टिक्की। अज्जा, आलू, नमक, लाल मिर्च, हरी मिर्च, प्याज और अंडा। पकाने की तरकीब। आलूओं को नरम होने तक उबालें और ठंडा होने पर छील कर मैश कर लें। कटी हुई हरी मिर्च और प्याज को मिक्सर में डालकर बारीक कर लें। नमक, लाल मिर्च और कटे हुए अज्जा को मैश करदा आलूओं में शामिल करें और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्सचर को टिक्कियों की शक्ल दें और अंडे में डिप करें। अब टिक्कियों को गोल्डन कुकिंग ऑयल में फ्राई कर लें। मजेदार आलू की टिक्कियां तैयार हैं। शहर रमज़ान में एक बार फिर आप सबको दिल की गहराइयों से बहुत बहुत खुश आमदीद कहते हैं। रमज़ान मुबारक का 11वां रोज़ा आपको मुबारक हो। और जनाब, आज का हमारा मौजू है, जैसे कि आप जानते हैं, मग़फ़रत का अशरा जो है उसका आगाज़ हो गया है। तो मग़फ़रत का अशरा ही हमारा आज का मौजू है। ब्रेक पे जाने से पहले अलामा साहब ने बहुत खूब बयान फरमाया था, मैं दरख्वास्त करूँगा अवैज़ भाई से, मुफ्ती मोहम्मद अवैज़ सईद साहब मग़फ़रत के अशरे पर बयान करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। एक मुसलमान और ईमान वाले को कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि तौबा और रहमत का दर हर वक्त खुला हुआ है। बेशक अल्लाह सुबहानहू व तआला बज़ाते ख़ुद कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, वला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, तुम अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। मायूसी जो है वो कुफर है। बेशक और कुरान हदीस की रोशनी में तौबा और इस्तिग़फ़ार, मग़फ़रत का जो ये आशरा है, इसकी रोशनी में अर्ज़ करना चाहूँगा कि दो शख्स अल्लाह सुबहानहु व तआला ऐसे हैं जिनसे अल्लाह महब्बत फरमाते हैं। सुबहानअल्लाह। वो कौन है? अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन। सुबहानअल्लाह। मैं दो बंदों से महब्बत करता हूँ, एक जो तौबा करने वाला हो और दूसरा जो तहारत रखने वाला हो, सफाई रखने वाला हो। इसलिए कहा गया कि जैसे नमाज के लिए जिस्म का पाक होना ज़रूरी है, कपड़ों का पाक होना ज़रूरी है, बदन का पाक होना ज़रूरी है, तब नमाज होती है। और जिस्म की पाकी, कपड़ों की पाकी, जगह की पाकी, ये जैसे पानी से होती है, माँ से होती है, पानी से होती है, इस तरह दिल की जो पाकी है वो तौबा से होती है। सुभान अल्लाह। बहुत बहुत दिल की पाकी तौबा से होती है। बेशक बेशक। नमाज हमारी ग़िज़ा है जी, अल्लाह सुबहानहु व तआला का क़ुर्ब का ज़रिया है। लेकिन उलमाए कराम ने लिखा कि बिलखसूस रमज़ान मुबारक के महीने में आदमी जितना ज़्यादा तौबा करता है उतना ही ज़्यादा अल्लाह के करीब होता है। और ये वो एक ऐसा अमल है। नमाज तो मखसूस औकात में अदा होती है जी, उसके लिए मखसूस जगह शराइत होती हैं। तौबा के लिए किसी वक़्त की ज़रूरत नहीं, किसी जगह की ज़रूरत नहीं। आदमी जब चाहे चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह सुबहान व तआला की बारगाह में तौबा कर सकता है जी। हदीस मुबारक में आता है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम दिन में 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार का कलिमा पढ़ते हैं, और बाज़ रिवायात में आता है 100 मरतबा। अच्छा, अजीब बात है, हम ये समझते हैं कि तौबा तो गुनाहों पर होती है, और हमारा तो ईमान और अकीदा है कि हमारे प्यारे लाडले पैगंबर जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम तो मासूम अनिल खता थे। बेशक उनसे तो गुनाह सरजद ही नहीं हो सकता, तो वो क्यों इस्तिग़फ़ार का कलिमा पढ़ते? उलमाए कराम ने लिखा कि तौबा के और इस्तिग़फ़ार पढ़ने वाले के दो फ़ायदे होते हैं। अगर कोई उसे गलती कोताही हुई हो तो बख्शिश हो जाएगी, मुआफ़ी हो जाएगी, और अगर नहीं हुई फिर भी वो तौबा और इस्तिग़फ़ार करे तो अल्लाह सुबहान व ताला उसके दरजात को बुलंद फरमा देंगे। रफ़ दरजात का ज़रिया होता है। इसी के ज़िमन में मैं ये अर्ज़ करूँ, एक मशहूर शेर है गालिब का, गालिब मरहूम का, कि उन्होंने कहा, मैं काबा
किस मुंह से जाऊं ए गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। किस मुंह से जाओगे सिमते काबा ए गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। एक बड़े करीब के ज़माने में बुजुर्ग गुजरे हैं, मौलाना शाह मोहम्मद अहमद इला आबादी रहमतुल्लाह अलैह, बड़े दर्जे के आरिफ बिल्लाह अल्लाह वाले थे, आलिम थे। फरमाने लगे, गालिब का जब मैंने शेर पढ़ा तो थोड़ी मायूसी हो गई, किस मुंह से तुम जाओगे काबा गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। फरमाया, गालिब शायर थे, आलिम नहीं थे। आलिम अगर होते तो यूं कहते, मैं इसी मुंह से काबा को जाऊंगा, शर्म को खाक में मिलाऊंगा, रो रो के अपने रब को मनाऊंगा, अपनी बिगड़ी को यूं बनाऊंगा। मायूस कैसे हो सकता है एक ईमान वाला, किसी हाल में मायूस नहीं हो सकता है। तौबा और ये जो मगफिरत है, मैं ये अपने लिए भी और अपने सब नाजरीन सामीन, हमें चाहें कि हर वक्त कसरत के साथ। I hope you will be home early tonight. Love? I'm gonna have to call you back. Hello? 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 बस जाए बाहर, जहाँ मुस्कुराए जिंदगी, जहाँ आसमां करे बातें पानियों से, जहाँ में okay, आप दुआ फरमाए और जितने भी लोग दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी शहर रमज़ान की हमारी लाइव इफ्तार ट्रांसमिशन देख रहे हैं, आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि दुआ में शिरकत करें, दुआ का हिस्सा बने। बिस्मिल्लाह रहमान। اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم على محمد وعلى محمد وارحم محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى محمد قبل ما صليت وسلمت وباركت وترحمت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد وصلي على جميع الانبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصديقين پروردگارا ہمارے آج کے روزہ کو احسن تکمیل کی منزل پہ قبول فرما آمین اے کریم آج کے روز ہم سے ہونے والی کوتاہیوں سے خطاؤں سے غلطیوں سے گناہوں سے صرف نظر فرما آمین اے کریم اللہ ہم تیری برگاہ میں ملتجی ہیں جتنے بھی ہاتھ تیری برگاہ میں دعا کے لیے پھیلے ہیں سب کی دلی دعاؤں کو قبول فرما آمین سب کی دلی حاجات کو پورا فرما آمین سب کی پریشانیاں دور فرما آمین سب کی مشکلیں آسان فرما آمین پروردگار عالم تیری برگاہ میں التجا کریں گے خدایا غزہ کے مسلمانوں کے حال پر رحم فرما اے کریم اللہ امت مسلمہ کو دنیا بھر کی انسانیت کو بشریت کو مظلوم فلسطینیوں کے لیے آواز بلند کرنے کی توفیق مرحمت فرما اے کریم اللہ جہاں کہیں بھی مظلوم ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں ان مظلوموں کو ظالموں کے شر سے نجات عطا فرما ان کو ظالموں کے چنگل سے آزادی نصیب فرما اے کریم اللہ تیری برگاہ میں التجا کرتے ہیں خدایا فلسطین کے مظلوموں کو کشمیر کے مظلوموں کو ظالموں کے شر سے محفوظ فرما اے کریم اللہ تیری برگاہ ملتجی ہیں خدایا یہ عظیم مملکت یہ عظیم ملک جو تو نے ہمیں عطا کیا ہے اے کریم اللہ جو اسلام کا قلعہ ہے اسلام کے نام پہ مارز وجود میں آیا اس ملک کو امن کا گہوارہ قرار فرما پروردگارہ بلوچستان میں شہید ہونے والے تمام ہمارے سپاہیوں کے ہمارے افیسرز کے درجات کو بلندی عطا فرما ان کے پسمندگان کو صبر جمیل عطا فرما اے کریم اللہ اس ملک کو دہشت گردوں کے شر سے محفوظ فرما ہر قسم کے پروردگار عالم ملک دشمن عناصر سے اس ملک کو اپنی پناہ میں قرار فرما اس ملک کے بسنے والے تمام انسانوں کو اپنی پناہ میں قرار فرما اے کریم اللہ دنیا بھر کے تمام مسلمانوں کو پروردگارہ اپنی پناہ میں قرار فرما اے کریم اللہ جتنے بھی ہاتھ تیری برگاہ میں دعا کے لیے پھیلے ہیں ان کو اپنی رحمت سے پر فرما جو سیٹ پہ موجود ہیں جو سکرین کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں خدایا جو دعاؤں میں امین کہہ رہے ہیں خدایا سب کی حاجات کو پورا فرما سب کو خزانہ غیب سے وسیع تر رزق مہیا فرما ماہ رمضان کے بقیہ تمام روزے رکھنے کی توفیق مرامت فرما اے کریم اللہ اس ماہ مقدس میں اپنے گناہ بخشوانے کی توفیق عطا فرما اپنے مرحومین کے لیے زیادہ سے زیادہ کار خیر کرنے کی توفیق عطا فرما ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں یا والدین میں سے کوئی ایک زندہ ہے ان کا سایہ سلامت فرما جن کے والدین یا والدین میں سے کوئی ایک دنیا سے رخصت ہو گیا خدا ان کو جوار رحمت میں جگہ عنایت فرما اے کریم اللہ ہمارے تمام دعاؤں کو اپنی برگاہ میں قبول فرما اے خدایا تمام بیماروں کو صحت کامل صحت عاجل نصیب فرما بالخصوص ہمارے سیٹ پہ موجود ہماری بیٹی علیزہ کے والد عتیق احمد صاحب مریض ہیں ٹرانسپلانٹ کا انہوں ہونے جا رہا ہے خدایا اپنی رحمت سے ان کے گھر پہ رحمتوں کا نزول فرما تمام بیماروں کو شفائے کامل
و عاجل عطا فرما، بالخصوص مریضین مخصوصین جن کے لیے دعا کے لیے کہا گیا سب مرضا کو شفا عطا فرما، بالخصوص عتیق احمد صاحب کو شفا کامل صحت عاجل نصیب فرما۔ اے کریم اللہ تیری بلکہ ہم ملتجی ہیں، ہمارے پروڈیوسر عزیز النعمان کے ہاتھ کے مشکل کو خدایا آسان فرما۔ اے کریم اللہ تیری برکہ میں التجا کریں گے، خدایا ہم سب کو اپنا نیک صالح مطیع بندہ بننے کی توفیق مرحمت فرما۔ اے کریم اللہ رب الجلال ہماری دعاؤں کو توفیق قبولیت عنایت فرما۔ اللہم تقبل منا، رب صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم و سہل مخرجہم واشر معهم والقدو، رب صلی علی محمد و آل محمد و تقبل منا، رب صلی علی محمد۔ آپ تو بڑے پیارے لگ رہے تھے، میں نے آپ کو ٹی وی اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اور میری توبہ۔ شہر رمضان میں ایک بار پھر آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتے ہیں۔ گیارہویں روزے کی افطاری آپ لوگوں نے کر لی ہے اور ہم نے بھی افطاری کر لی ہے، اور آج جناب ہمارے ساتھ علی سوئس بلو سوئس کیفے سے علی جو ہے ہمارے ساتھ ہیں۔ علی کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک بھائی، آپ کیسے ہیں؟ میں ویسے ہی کا ویسا جیسا چھوڑ کر گئے تھے۔ آج پھر ہماری میچنگ ہو گئی، دیکھ لیں، اللہ خیر ہی کرے۔ اچھا کیا بنایا علی آج ہم نے؟ جی آج بلو سوئس کیفے کی اسپیشلٹی، آج ہم نے بنایا اپیٹائزر میں دو قسم کے ونگس۔ ایک ہے ہنی چلی ونگس اور اس کے ساتھ ہے بفلو ونگس۔ ٹھیک ہے، اور ساتھ ہم نے بنایا ہے ایک بہت اسپیشل سا اسٹف چکن جو کہ بٹر اور ہربس کے ساتھ۔ زبردست یار، دے لک گڈ، اینڈ وین دے لک گڈ ہوپ فلی دے ٹیسٹ گڈ۔ ایگزیکٹلی، کہتے ہیں آنکھوں سے ہی پیٹ کے راستے میں جو ہے وہ آپ کی جو، تو یہ آپ ٹیسٹ کریں گے اور آنیسٹ ریویو دیں گے۔ ٹیسٹ میں ضرور کروں گا، لیکن اس سے پہلے جناب میں کشمیر کوکنگ آئل جس میں یہ ٹیسٹی ٹیسٹی کھانے بنتے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا کہ ہمارے شہر رمضان کے کچن کا حصہ ہے۔ اور اس کے بعد جناب فوٹائل کا ہمارا کچن ہے، بڑا زبردست آٹومیٹک ٹربو ان ہوڈز فار ہیوی لوڈ کوکنگ، میسو ہیٹنگ لوڈ اپ ٹو 5.5 kW الیکٹریسٹی سیونگ، الٹرا انرجی ایفیشنس اوونس۔ تو فوٹائل کا بھی بہت بہت شکریہ۔ پھر امنگ دوبالا جو جناب دوبالا کر دیتا ہے، اگر آپ اس کو ٹیسٹ میں کریں، اس میں کسی بریڈ میں لگائیں، نان میں لگائیں۔ آپ نے ویسے کوئی یوز نہیں کیا دوبالا؟ ہم نے، پھر کیسے ہوگا آپ کا بول بالا؟ تو ہم ابھی یوز کر دیں گے بھائی، یہ تو انداز ہے نرالا، لیکن کوئی بات نہیں، میں بتاؤں گا۔ خالہ کہاں ہے؟ شعر و شاعری ہو گئی۔ اوکے جی امنگ، آپ کا بھی شکریہ۔ سبروسو آپ کا بہت شکریہ، آپ کا جو چکن ہے وہ ہمارے کچن میں پک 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 پکا پکتا رہتا ہے، تو بہت شکریہ آپ کا بھی۔ روز پیٹل کا بھی بہت بہت شکریہ ادا کریں گے۔ روز پیٹل، جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں صفائی نصف ایمان ہے، تو روز پیٹل جو ہے وہ صفائی کے لیے ہمارے کچن میں ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ کچن نیپکنس ہیں ہمارے ساتھ روز پیٹل کے، زوپ کے بھی زبردست جناب کچن نیپکنس ہیں ہمارے ساتھ، تو بہت بہت آپ سب کا شکریہ ادا کریں گے۔ اور اب ہم ٹیسٹ کریں گے، بالکل فائنل ٹیسٹ۔ کیا بنایا جی؟ ہاں یہ پہلے، یہ صرف رائس کھاؤں کیا کھاؤں؟ جی جی نہیں، آپ یہ پہلے یہ اس کے، میں نہ کھاتا ہوں بڑا اس طرح ہبڑ دبڑ، تو وہ ٹی وی کے سامنے اس طرح نہیں کھا سکتا نا۔ آپ تو کہتے ہیں کہ آڈینس ہم آپ کی فیملی ہے۔ میں ٹی وی کے سامنے اور بیوی کے سامنے بہت تمیز سے رہتا ہوں، تو اس لیے ہم ایک بریک کر لیتے ہیں، بلکہ بریک آپ کا۔ اوئے آج کی اچھی بات نہیں بتائی۔ اچھی بات؟ ہاں اسد بھائی نہیں آئے، یہ اچھی بات ہے، یہ اچھی بات، سبحان اللہ۔ آپ کی اچھی بات یہ ہے کہ اسد بھائی نہیں آئے۔ اسد بھائی ہم آپ کو بالکل نہیں مس کر رہے، کیونکہ آپ اپنے سسرال گئے ہوئے ہیں، تو اسی کیوں مس کریے۔ ایک بریک لینا ذرا، میں ٹیسٹ کروں۔ بلال بھی جب تک ٹیسٹ کر رہے ہیں، اور ہم لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، اس کے بعد بلال بھی آپ کو جوائن کرتے ہیں۔ دیکھتے رہیے سٹی 42۔ کیا بات ہے، اتحاد ٹاؤن فیز 2، 2.66 سے 5.33 مرلہ کے کمرشل پلاٹس دستیاب ہیں، بکنگ صرف 20% سے۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں۔ کیا ہی افضل ہو کہ کسی کی دعا لے لی جائے،
आप भी ज़कात और अतियात देकर शामिल हो जाएं मासूम दुआओं में। शहर रमज़ान में एक बार फिर आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद। जनाब अफ्तारी हमने कर ली है और मेरी अभी अफ्तारी जारी थी लेकिन मुझे एकदम ऑर्डर आ गया कि जी ऑन लाइव हमने आना है तो इसलिए मैं आ गया हूँ। तो आज हम खाते खाते जो है हमारा क्विज राउंड करेंगे। हमारे साथ मिन्हाज यूनिवर्सिटी के बड़े जनाब ज़हीन जो तालिबे इल्म यहाँ तशरीफ ले आए हैं। आपका नाम बताइए। सहर जावेद। मोहम्मद अहमद। ताहिर मुस्तफ़ा। अच्छा जी बज़र राउंड है, बड़ा ही आसान है, सवाल पूछूंगा साथ उनके जवाब भी ऑप्शंस आपको बता दूंगा। बज़र पहले प्रेस करना है, जैसे जवाब आता हो जो बज़र प्रेस करेगा मैं आपको कहूंगा कि जी आप जवाब दीजिए, ये ना हो कि डुम डुम डुम, उस तरह फिर वो अकड़ बकड़ बम्बे वो हो जाता है। ठीक है, तो आपने बड़े तहमल से आराम से और बेस्ट ऑफ लक, बज़र चेक करवा दो अपना। ठीक है, बज़र चल रहे हैं। अच्छा जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहला सवाल, कुरान मजीद में किस नबी का सबसे ज़्यादा जिक्र किया गया? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मूसा अलैहिस्सलाम। बिल्कुल ठीक है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के रुकन कब बने? 1913, 1911, 1912। ठीक है। इल्हामी किताब ज़बूर किस पैगम्बर पर नाज़िल हुई? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। ठीक है। बेटा आप खैरियत से आई हो, कैसे आना हुआ? अगर कोशिश तो करो, तुक्का लगाओ, कोशिश करो। ओके, रिसाला तहजीबुल इखलाक किसने जारी किया? सर सैयद अहमद खान। क्या बात है, मैं समझा आपने जारी किया, आपने इतने कॉन्फिडेंस से हाथ खड़ा कर दिया, जवाब सुनने का भी आपने चांस नहीं दिया लेकिन फिर भी बिल्कुल ठीक जवाब दिया आपने। अच्छा जी, उम्मुल किताब किस सूरत को कहा जाता है? सूरत फातिहा, सूरत बकरा या सूरत निसा? सूरत फातिहा। सूरत फातिहा। सहर क्या हो गया, मैं चाहता हूँ आप जीतें, ये दोनों हैं चीते लेकिन मैं चाहता हूँ आप जीतें। अच्छा जी, पाकिस्तान के किस सूबे को बाबुल सलाम कहा जाता है? सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब? बलूचिस्तान। नहीं, सिंध। यस। अच्छा, नंबर नहीं मिलेंगे क्योंकि जवाब गलत हो गया और काउंट ही नहीं होगा। अजान में अल्लाह अकबर ये कितनी बार आता है जी? 6 बार, 7 बार, 5 बार? 6 बार। बिल्कुल सही जवाब है। ये सहर ने जवाब दे दिया, आई एम हैप्पी फॉर यू सहर। कालाबाग डैम कहाँ वाक़े है? डेरा इस्माइल खान, मियांवाली या बनू? बनू। मियांवाली। जवाब हो गया डिक्लेयर। ओके, विकिपीडिया का बानी कौन था? बिल गेट्स, जेफ बेजोस या जिमी वेल्स? जिमी वेल्स है, वेल्स है? जिमी वेल्स। जिमी, बिल्कुल ठीक है, ये वैसे मुझे भी नहीं पता था। 1923 से पहले तुर्की को क्या कहा जाता था? द ऑटोमन एम्पायर, द टर्किश एम्पायर, रिपब्लिक ऑफ तुर्की? इन्होंने नहीं, द ऑटोमन एम्पायर। ओके, रेड स्क्वायर किस शहर में वाकई है? मॉस्को, लंदन या अटलांटा? जी, रेड स्क्वायर किस शहर में वाकई है? मॉस्को, लंदन या अटलांटा? मॉस्को, लंदन। बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, मॉस्को लंदन दोनों तुमने कहा है, तुमने क्या कहा है? मॉस्को या लंदन? मॉस्को तो रशिया में है, लंदन ऐसे ही लंडे बाजार के नाल ही है। तुमने क्या जवाब दिया है? मॉस्को। ठीक है, चलो ओके ये तो हम पूछ चुके हैं। अच्छा, इसराइल किस पैगंबर का लकब है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम? हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। बिल्कुल ठीक है। झील सैफ़ुल मुलूक किस जगह पर वाक़िया है? वादी सवाद, वादी हुंज़ा या वादी कागान? वादी कागान। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा मेरी जान कि झील सैफ़ुल मुलूक जाना बड़ा मुश्किल काम है। उफ़, जब मैं गया था ना वहाँ पर हड्डियाँ टूट गई थी और फिर मैंने उनको समेट कर वापस लेके जोड़ के वापस आया था। वो बंदा ही टूट जाता है, वो जो जीपों में जब जाते हैं ना, वो बड़ा खतरनाक रास्ता है। मैं कभी बच्चों को नहीं लेके जाऊंगा, लेकिन है बड़ी खूबसूरत। आई एम फ्रॉम बालाकोट। नहीं नहीं, मैं मजाक कर रहा था, बहुत अच्छी जगह है, जरूर जाया करें। मेरी सेहत बन गई थी वहाँ पर, हड्डियाँ एक्स्ट्रा भी जुड़ गई थी मेरे साथ, सॉरी। अच्छा जी, ओके जी, कुरान मजीद में किस नबी का सबसे ज्यादा जिक्र किया गया? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। बिल्कुल ठीक जवाब है। पहले हो चुका है सवाल, ये हो चुका है। ओह, अच्छा, इसका मतलब जवाब खत्म। यार कितने ईमानदार हो तुम यार, तालियां बजाएं इसकी ईमानदारी के लिए। हार जीत अपनी जगह लेकिन ईमानदार है, ये बात बहुत अच्छी है। तो जनाब हमारे जो आज के विनर हैं यार नोमी ऐसे ना किया करे, आप हमारे आज के विनर हैं। अपना नाम एक बार फिर बताएं। मोहम्मद अहमद के लिए तालियां बजाएं। अफ्तारी कर ली है अब, ये हुई ना बात।
और जनाब मोहम्मद अहमद के लिए जो है वो असगर अली का गिफ्ट हैम्पर है और तिफल का भी गिफ्ट हैम्पर है, और आप दोनों भी बहुत अच्छी कोशिश की, कोई बात नहीं, परेशान नहीं होना, ज़िंदगी में बहुत कुछ होता रहता है, तो हार के बाद जीत है यही ज़िंदगी की रीत है। और कॉल्स करनी है आपने मुझे ब्रेक के बाद, नंबर आपको पता है? नहीं पता, मैं बता देता हूँ, अन्नी कीड़ी गाल ले, 03172424045, इस नंबर पे कॉल करके आप शहर रमज़ान का हिस्सा बन जाएंगे। अपनी स्क्रीन पे आप नंबर देख रहे हैं 03172424045, हमें आपकी कॉल का इंतजार, क्योंकि हम करते हैं आपसे प्यार, देखते रहिए सिर्फ 42। तुमने फिर ऑडियंस माशाल्लाह बहुत ज़्यादा जो है लोग यहाँ से खुश गए, लेकिन एक दो नाराज़ भी गए कि जी हमें आपने मौका नहीं दिया। तो मैंने तो पूरी कोशिश की थी, लेकिन टाइम कम होता है, वक्त का मुकाबला सख्त होता है, तो इसलिए बस मेरी रिक्वेस्ट है सबसे हमली कि मुझसे कोई नाराज़ ना हुआ करे, मुझे रोना आ जाता है, नाराज़ ना हुआ करें प्लीज़। एनीवे यूनिवर्स आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और जनाब यूनिवर्स की तरफ से अनाउंसमेंट है कि कल 23 मार्च है, तो 23% ऑफ है, यूनिवर्स के किसी भी आउटलेट पे आप चले जाएं या ऑनलाइन www.universeshop.com आप विजिट कर सकते हैं। बल्कि मैं तो कहूँगा कि 23 मार्च की सेल से आप ईद का जो है वो फ़ायदा उठाएं और बहुत ज़्यादा जाके शॉपिंग करें, 23% ऑफ यूनिवर्स की तरफ से 23 मार्च के हवाले से। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया यूनिवर्स। और जी कॉल्स आ गई, आ गई। आयशा कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ अल्लाह का शुक्र। रोजे कैसे गुजरे आयशा? अल्हम्दुलिल्लाह सही से जा रहे हैं। वेरी गुड। क्या करती हैं आप? मेडिकल स्टूडेंट। मेडिकल की स्टूडेंट, इतनी बोरिंग, सॉरी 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 सॉरी, बोरिंग नहीं होता मेडिकल? नहीं बिल्कुल भी नहीं। ओ यार मैनू याद है वो मैट्रिक असि डड्डू शड्डू कटे थे बायोलॉजी में, उसके प्रैक्टिकल में, तो मुझे तो तब से ही वो मेडिकल फील्ड से था, थोड़ा मैं घबरा सा गया कि यार ये क्या बड़े खतरनाक काम करते हैं। आप इंजॉय कर रही हैं मेडिकल को? बहुत ज्यादा। जिंदाबाद। चलें जी हम आपको फिर अभी से ही डॉक्टर कहना शुरू कर देते हैं। तो डॉक्टर आयशा आपसे एक रिक्वेस्ट कर ली थी, आपसे एक हुक्म करें डॉक्टर साहिबा। जी आपके पास ना एक उम्रे का टिकट है तो देखिए। किसका क्या? उम्रे का टिकट। अच्छा मैं एक मिनट लाता हूँ, कहाँ है? ऐसे थोड़ी होता है आयशा, उम्रे का टिकट जो है वो सुकून की आवाज़ जो हमारा सेगमेंट है जिसमें बच्चे आकर नात पढ़ते हैं, इट्स ए कॉम्पिटिशन, उसके बीच में जो जीतेगा उनको सुकून वेलनेस की तरफ से उम्रे का टिकट है। ऐसे थोड़ी कि पड़ा हुआ है तो दे दें, जीतना है, वी हैव टू अर्न इट। और वैसे वहाँ पर तो अल्लाह का बुलावा आता है, अल्लाह पाक आपके नसीब करे, अगर आपकी चाह है तो बेशक राह है और यकीनन कोई ना कोई सबब बन जाए। सारे दुआ करें आयशा के लिए, या अल्लाह आयशा को उम्रा नसीब फरमा, आमीन सुमा आमीन। बहुत शुक्रिया कॉल करने का, असगर अली का गिफ्ट हैम्पर आपके लिए मेरी बहन। ओके और जी क्या हाल चाल हैं? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? आप सब कैसे हैं? खैरियत से कैसे आना हुआ है? चले अच्छी बात है जी। अभी भी यहाँ पे कुछ बच्चे जो हैं वो यहाँ पे बैठे हुए हैं। यार इंतहा हो गई इंतज़ार की, आई ना कुछ खबर मेरे यार की, आज चाय नहीं मिलेगी मुझे, आज मैं इतना प्यारा लग रहा हूँ और मुझे चाय नहीं कोई पूछ रहा यार। यार वो कहते हैं ना कदर खो देता है रोज़ का आना जाना, मार कदर खो देता है रोज़ का आना जाना। चलो जी क्या कर सकते हैं, कोई बात नहीं, सब्र करते हैं, सब्र का फल मीठा होता है, लेकिन चीनी कम डाली। अच्छा जी आमिर जी क्या हाल हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम आमिर, क्या हाल हैं जी? अल्लाह का शुक्र ठीक ठाक, आप सुनाएं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक शुक्र अल्लाह पाक का। कैसे गुजर रहे हैं रोजे? जी बेहतरीन, जबरदस्त गुजर रहे हैं। क्या करते हैं मेरे भाई? मैं स्कूल टीचर हूँ। स्कूल टीचर हैं जी? जी। अच्छा चलें फिर, अब आप टीचर हैं और मैं स्टूडेंट हूँ, कुछ सिखाएं हमें। जी, क्या सिखाऊं, क्या सीखना चाहेंगे आप? मैं सीखना चाहूंगा कि हाउ टू बिकम अ रिच मैन। रिच मैन मेहनत से बंदा बन सकता है रिच? मेहनत अनलक मेहनत से कौन रिच भाई, यार मजाक ना करें यार, ना करें यार, मेहनत कर मेहनत से बन जाते हैं वैसे रिच। और फिर कैसे बन सकते हैं? मुझे लगता है कि अच्छे अखलाक वाले सबसे ज्यादा रिच होते हैं, और हमें अपने स्टूडेंट्स को ये बात समझानी और बतानी है कि जिसका ज़र्फ बड़ा, जिसका इखलाक बड़ा है, वो असल में रिच होता है। ये पैसे नोट ये तो कागज़ के आने जाने, हाथ की मैल खली वली हो जाता है। तो इसलिए अगर आपको अमीर बनना है, कबीर बनना है, तो अपने इखलाक बेहतर करें। टीचर साहब मैंने ठीक कहा है? ये बिल्कुल सही बात है। आपके लिए भी बड़ा ज़बरदस्त गिफ्ट हैम्पर है, बात मैंने अच्छी की है, लेकिन गिफ्ट हैम्पर आपके लिए है अलफतेह की तरफ से। ठीक है जी, थैंक यू फॉर कॉलिंग आमिर। आइए आइए तालियां बजाएं रिजवान के लिए।
और आज रिजवान मेरी फरमाइश पर शलवार कमीज पहन कर आया है। बहुत प्यारे लग रहे हो यार, सीरियसली। तो मैं जरा चाय पीता हूँ, तुम जरा बाकी सेगमेंट कर लो। अच्छा तुम सीरियस हो गए थे, मैंने तो मजाक किया था। चलो कल तुमसे करवाएंगे हम सेगमेंट, ठीक है? थैंक यू मेरी जान, जीते रहो। उस्मान सलाम अलैकुम। उस्मान जी हेलो। जी जी लाल भाई कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? हेलो उस्मान मेरी जान कैसे हैं? हेलो ये अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। यार मैं क्या सुनाऊं, मैंने अब चाय पी ली है, मेरी तो अब एनर्जी का ये आलम होता है कि चाय पी लूं और बस बिल्कुल सुकून से बैठ जाऊं। चार पाँच घंटे बोल बोल के थक गया हूं, अब आप बोलें और मैं सुनूंगा, कुछ अच्छी बात बोलें। वही तो कह रहा था चाय तो जिंदगी है। नहीं एड्डी भी कोई गाल नहीं है, मेरी जिंदगी मेरे बच्चे हैं, चाय ये है कि साथ ऐसे चाय है। तो आज तुम एक वो और एक चाय। बेटा ये कमर्शियल करने को नहीं कहा था मैंने आपको, आप तो टैग लाइन बताने लग गए। वेरी अच्छी बात, शादी हो गई है सर? शादी के लिए दरख्वास्त दी हुई है वालदैन को। वालदैन को दी हुई है या किसी और दी हुई है? किसी के वालदैन को दी हुई है सर? ओ, किसी को ही देना है ना, अपने वालों को तो कहा होगा। वाह वाह वाह, अपने वालों को तो कहा होगा। चलें जी, अल्लाह करे आपकी शादी हो, खाना आबादी हो, ना के बर्बादी हो, और छीने आपकी जाए आज़ादी हो। चलें आपको यूनिवर्स की तरफ से गिफ्ट हैम्पर दे देते हैं, क्योंकि आप अभी गुमशुदा हैं, जब शादीशुदा होंगे तो फिर हम आपको और ज़्यादा तोहफे दे देंगे, ठीक है? जी जी ठीक है, ओके ओके। चलो जी उस्मान, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग, बहुत अच्छा लगा आज भी आप सबसे बात करके, और हमेशा आपकी कॉल का रहता है इंतज़ार, क्योंकि हम करते हैं आपसे बहुत प्यार। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी, अभी जाना है, यही ज़िंदगी का फसाना है, आना जाना है, बहाना है, तराना है। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। अपने होस्ट अपने दोस्त बिलाल कुरैशी को दें इजाज़त। एक मिनट, मुझे एक बात याद आई नोमी, मैं ये सोच रहा था आपका हार्ट ठीक हो गया। चले यार, मेरे बड़ा प्यारा है मेरा भाई है नोमी, उसके हाथ में चोट लग गई थी, तो आजकल वो आयरन मैन बना हुआ है, तो मुझे उससे बड़ा डर लगता है, पता नहीं वो इतनी पट्टी शट्टी बांध कर आता है, तो उसके लिए दुआ किया करे, ठीक है? कौन है नोमी? मैं बताता हूँ, वही जिसकी तस्वीर नहीं दिखाई थी प्यारी सी, वो वांटेड सी तस्वीर, हॉन्टेड। ओके जनाब, ये शरारतें बड़ी ज़रूरी हैं। हमारी जो पूरी टीम है ना, आप यकीन करें इतने अच्छे हैं सारे, हमारी मिनाहिल जो है, हमारी यूसरा जो है, हमारी नबूवत जो है, PCR की पूरी टीम, NLE की पूरी टीम, ये जो हमारे कैमरामैन हैं हैदर हैं, अमार हैं, एहसन हैं, फराज हैं जी, अच्छा ये भी हैं, और सबसे बढ़कर जनाब ये जो हम इतने खूबसूरत नज़र आते हैं, आप शहर रमज़ान की रौनक देखते हैं जनाब, शेख असद साहब जो हैं। यार मेरे DOP के लिए, हमारे जो शेख असद साहब, उनके लिए तालियाँ तो बजाएँ ना, असद शेख साहब के लिए बहुत सारी तालियाँ बजाएँ। अब मुझ पे और अच्छी लाइट होगी। अच्छा जी इरम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह बिलाल भाई, आप सुनाएं आप कैसे हैं? ऐसे ही हूँ जैसा तुम्हारे सामने हूँ, ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज मेरी कॉल मेरी इतने दिल से मैं ट्राई कर रही थी, और अल्लाह ताला आपको बरकत दे, रहमत दे, और मेरी तो बहन की दुआ है आपको रहमत दे, सबके रहमत वाले महीने के दरचार को बेटी दे। आमीन सुमामीन। मैं ये क्लिप अपनी बेगम को भी दिखाऊंगा कि जी अब दुआएं शुरू हो गई हैं, तो हाँ जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और मतलब कि मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है। क्या करना है आपसे? एक रिक्वेस्ट है कि अगर ये जो सामने कूलर पड़ा आपने गिफ्ट देना है तो मुझे गिफ्ट दे, गर्मी आ गई। अच्छा अच्छा ठीक है मेरी बहन, मैं आपके लिए अभी तो फिलहाल हम गिफ्ट हैम्पर अनाउंस कर रहे हैं अलफतेह का, ठीक है? और उसके बाद कोशिश करेंगे जो बाकी सेगमेंट्स में अल्लाह आपको नसीब करे। अब हमें जाना है क्योंकि टाइम खत्म हो गया है, इंशाल्लाह कल फिर आएंगे। अपने होस्ट को दें इजाजत, आई लव यू ऑल, अल्लाह हाफिज। रमजान ट्रांसमिशन वॉज ब्रॉट टू यू बाय कश्मीर कुकिंग ऑयल एंड बनस्पति, खाना तो बहाना है। From Nestle. Nestle Nano ki unique formulation aapke bacche ki immunity aur behtar nashwonama ko support kare. This farmane ilahi is brought to you by Ramzan ka asal ehsaas Karshi Jam.